हाँ जी, गुड इवनिंग एवरीवन। जस्ट मेक मी श्योर आई एम ऑडिबल फॉर द ऑनलाइन स्टूडेंट्स, एंड जस्ट लेट मी नो इफ देयर इज एनी डाउट इन व्हाट हैज बीन टॉट यस्टरडे। आवाज आ रही है सबको? हाँ जी, गुड इवनिंग। ओके, एनी प्रॉब्लम टिल नाउ? जो अभी पढ़ाया है, कल पढ़ाया था, उसमें कोई डाउट है तो बताओ। So today we would be moving to the next topic. The name of the topic is Indus Valley Civilization, a very very important topic. वहाँ पे chances इस topic में होते हैं that some questions will be asked in UPSC. The questions can be of a multiple type. We would be trying to cover this topic in approximately 3-4 classes, जितना time भी लगेगा उसको करने की कोशिश करेंगे. And the questions will also be given to you for writing and other things also, so that you can practice those questions at home also. Or UPSC wale questions bhi aap practice karke lekar aaiye, and that will also be evaluated. Now, when you talk about this Indus Valley Civilization, Indus River hai. Well, you just have a look at the map that where this river or for other things that are located. Just a brief idea before we move to the Indus Valley Civilization. They were located in this particular region only. Yahan pe, for example, it is basically the Indus Valley Civilization that is basically being there. So, iska aapko ek geographical idea pata hona chahiye ki kahan pe hai. For example, the river Indus is flowing. Other tributaries of Indus are there. Other rivers would also be there. Ek idea aapko yahan pe mil raha hai. Second is map is here also. The important areas that has been there. यहां से आप पता लग सकता है. एंड जस्ट टू हैव अ वाइडर व्यू, दिस रीजन विच वॉज ऑक्युपाइड बाई दीज पीपल हैड अ गुड अमाउंट ऑफ ट्रेड विद द पीपल लिविंग इन दिस रीजन. एंड दिस रीजन इज बिटवीन रिवर टिग्रिस एंड यूफ्रेट्स. रिवर है पर्शियन गल्फ के ऊपर, जो इराक और उसके आसपास वाला एरिया है उसको फॉर एग्जांपल हम मेसोपोटामिया नाम से जाना जाएगा. ये हो जाएगा इंडस रिवर फ्लो कर रही है, इसको हम फॉर एग्जांपल क्या बोलेंगे, मेसोपोटामियन रीजन दैट वुड बी. एंड कहीं ना कहीं पे ट्रेड वुड ऑल्सो बी विद फॉर एग्जाम्पल विद द पीपल लोकेटेड ओवर देयर, फॉर एग्जाम्पल इजिप्ट. So it will be a continuous or a good amount of trade that will be there. Firstly, just to have a look at the map that are there, तो अभी आपको पता रहेगा यहाँ पे. और इसी region को, जब हम इस region को Mesopotamia, Tigris, Euphrates, Persian Gulf को हम थोड़ा सा और अच्छे तरीके से देखते हैं, the trade that was there is, for example, land से हो सकता है और sea से हो सकता है. Important cities like Ur is there, Babylon is there, the king of Akkad will be there. Other way, Assyrians would be there, Sumerians would be there, and other civilizations would be coming up in this particular region. So, वहाँ पे उन areas का अलग-अलग time पे नाम आएगा. Just एक overall view यहाँ पे क्या रहेगा कि ये वाला region Mesopotamia का region है. That is a region between Tigris and Euphrates River. वहाँ पे Mesopotamia, जैसे Indus Valley Civilization में अलग-अलग शहर आएंगे. The same is basically with the case. हाँ जी, very good evening. Same is basically with the case that there would be different cities or different civilizations would also be there within this part that has been established. Now, when talk about this Harappan civilization, in the last class, what we did was basically in the context that we were doing Paleolithic age. से हम मूव करें कौन सी एज में, मेसोलिथिक एज से हम मूव कर गए फॉर एग्जांपल विद द नियोलिथिक एज दैट हैज बीन देयर. द डेवलपमेंट्स वर कंटीन्यूअसली टेकिंग प्लेस. वन इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट दैट वाज टेकिंग प्लेस वाज द चेंज इन द एनवायरनमेंट. एनवायरनमेंट वाज बेसिकली चेंजिंग. हियर इट वाज हंटिंग प्लस फूड गैदरिंग दैट वाज फुलफिलिंग द फूड नीड्स. ओवर हियर plus you have to add the domestication of animals here, plus for example agriculture that was started in this particular point of time. In yesterday's class I covered it very comprehensively ki kis kis tarike se agriculture hai, and when this neolithic revolution started or neolithic age started,
that was started around 7000 BC. Pehli baat, not only that this age started around 7000 BC, but it had certain characteristics. For example, agriculture hai, village life hai, domestication of animals continued at that point of time, coming up of the pottery, coming up of the wheel, all these things were comprehensively discussed yesterday. And when we move about, ab iske aage, for example, kya hai? The next thing that is there, when you talk about this Harappan civilization, it is comparatively a very widespread civilization that has been found. Alag alag jagah pe widespread civilization hai. Just to have a broad outlook or a broad view of this civilization, I would say approximately more than 1500 sites have been discovered of this civilization. Kafi badi civilization hai, 1500 jyada sites hai. And it covered an area of approximately more than 1.5 million square kilometer and had an influence over approximately 1.8 million square kilometer. Itne bada civilization hai, itna bada area hai, itni badi sites hai, and therefore the influence was even at a much higher place. Now we would be thinking that inke bare mein hame padhna hai. Yesterday we did one point. हमने किया था प्रोटो हिस्ट्री क्या होता है. फॉर एग्जाम्पल इससे पहले, फॉर एग्जाम्पल प्री हिस्टोरी क्या है, एंड फॉर एग्जाम्पल हिस्ट्री क्या होता है. वी डिस्कस्ड अबाउट ऑल दीज थिंग्स, बट वन वी व्हेन वी सेड अबाउट द हरप्पन सिविलाइजेशन, वी सेड दैट द स्क्रिप्ट वॉज बेसिकली अ पिक्टोग्राफिक स्क्रिप्ट. पिक्टोग्राफिक स्क्रिप्ट का मतलब क्या होता है, that they, by using the pictures, they were trying to say whatever they want to communicate. Pictures use kar rahe the. But it is called a proto-history because the archaeological evidences are there and they are studied also. The literary evidences are there, but they have not been studied, but because their language has not been deciphered as of now. Abhi tak ye padha nahi gaya hai. The script has not been deciphered as of now, but the style of the script, what you call is, for example, Boustrophedon. The style of this particular script that has been there. It was a very huge civilization, 1500 plus sites that has been there. For example, kahan se hum dekhna chahenge, 1500 sites were there. For example, Manda in the north, Demavad in the south. आपको जम्मू एंड कश्मीर में, फॉर एग्जाम्पल, मांडा रीजन देखने को मिलेगा. दैमाबाद आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा. आलमगीरपुर, फॉर एग्जाम्पल, आपको इन द ईस्ट, एंड सुतका गेंडोर इन द वेस्ट. दिस इज वाइडली व्हाट वी कॉल एज द नॉर्दर्न बाउंड्री, द सदर्न बाउंड्री, द ईस्टर्न बाउंड्री एंड द वेस्टर्न बाउंड्री. मांडा इन द नॉर्थ, दैमाबाद इन द साउथ, सुतका गेंडोर इन द वेस्ट, and Alamgirpur in the east. Manda is over here, Sutka Gendor is over here, for Demabad is over here, and for example Alamgirpur over here. So this is basically the north, south, east, west side of the boundary that has basically been established at this point of time. Therefore, when this huge amount of civilization has been found at this particular point of time, but the script has not been deciphered, but the style of the script is Boustrophedon. Boustrophedon means from right to left, left to right, right to left. This was the style that was used in writing. When this has not been deciphered, pata hi nahi chala, how can we say that this is basically a style? It comes out to the conclusion that whatever was the case, the thing that was there was, for example, a child is there, is writing A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, etc. What I'm saying is, while he was moving from right to left, initially the distance between the two words were same, letters were same. But as he was ending or moving towards the end of the line, the either the firstly the distance got reduced and the letters were inscribed one over the other. Jaise koi bachcha apni baat puri kehne ki koshish kar raha hai, and if for example the line is at to end over here and I am writing my name L A C H M A N like this, the same is basically the style of the letters that were written at this point of time, which clearly give an indication that they were writing from right to left
left to right, and this was the style that was there. Despite the fact that the script, that is a pictographic script, and the script has not been deciphered as of now, the style has been known. Therefore, it is known as a proto-history part of the Indian civilization. कौन सा है? Proto-historic part ही comparatively ये बात हो रही है. When the style is comparatively being developed at this point of time, when the script has not been deciphered, is not being read. Therefore, various historians, they have started giving their views that who were the Harappans. What according to you, what must have been the Harappans? Harappans कौन, कहाँ से आए होंगे लोग? Any idea? For online also? When you talk about the Harappans, it was a gradual process. But on the other hand, various historians, they have given their ideologies that who were the Harappans at this point of time, when the script has not been deciphered, the script has not been known. Therefore, different persons, some person have said that, for example, it is a foreign origin theory that has been there. Foreign origin theory, for example, given by John Marshall, Mortimer Wheeler, and Gordon Child, इन्होंने ये theory दी है. What these people said that these people were basically coming from a region called Mesopotamia. इन्होंने क्या बोला? Mesopotamia civilization was a civilization that was prior to India, to Indus Valley. पहले ये civilization शुरू हुई, ये civilization शुरू हुई, फिर ये civilization शुरू हुई. This was a civilization that was there. It was an urban civilization. वहाँ पे urban features comparatively देखने को मिलते हैं. What they said that people moved from, listen to me very carefully, people moved from this region to this particular region, and they established the features that जो features यहाँ पे थे comparatively they established over here also. People moved from Mesopotamian region and moved towards the Indus Valley civilization and started practicing their own civilization. In वहाँ पे Egyptian civilization है, Egypt, ठीक है? And started practicing their own way of living, their own way of life. The life was social life, the life was cultural life, and other things. And as urbanization was existing over here, therefore the same urban features reached through the Indus Valley civilization also. कहते बताओ जी कैसे? They said that had it been an indigenous civilization, for example, even when we take into consideration the American way of life, it is indigenous to them. ऐसा तो नहीं कि एकदम ही American way of life, American way of thinking merge हो गया. It must have taken some place for time period to develop that particular civilization. For example, if we introduced cup panchayat in America and introduced for and legalized, for example, living relationship in India, will that be accepted? No. Because Americans को cup panchayat के बारे में हजम नहीं होगा और हमें पूरा, for example, living relationship हजम नहीं होगा. Why? Because the American, this society has evolved with the passage of time. अगर with the passage of time evolve हुआ है, American way of life, American way of economy, American way of society, American way of thinking, American way of culture had developed with the passage of time. Same is this. तो अगर अमेरिका में भी कुछ सिविलाइजेशन, अमेरिका में फॉर एग्जांपल कुछ वे ऑफ लाइफ इमर्ज हुआ है, एंड डेवलप्ड कंट्रीज आज अपने आप को कहलाते हैं, दैट मस्ट हैव बीन अ प्रोसेस ऑफ थाउजेंड्स ऑफ इयर्स और हंड्रेड्स ऑफ इयर्स. इन्होंने क्या बोला? इट वाज द सिविलाइजेशन स्टार्टेड और अब्रप्टेड सडनली. क्या हुआ? एकदम ये सिविलाइजेशन फॉर एग्जांपल इमर्ज होगी, एंड नॉट ओनली दे अब्रप्टेड सडनली बट रीच्ड इट्स पीक आल्सो. But not only they erupted suddenly, but reached its peak in a very short span of time. एकदम कोई घर बनाने लगे और वहां पे बड़े बड़े शहर बनने लगे. कहते हैं शहर बनाना एकदम का काम नहीं है. It will always be a time taking process. Therefore, this erupted suddenly, एकदम शुरू हो गया, and they reached its peak also. Therefore, it must have been, for example, the people who came from outside and started the civilization. Itna clear hai ek bar for online also. Okay. And reach its peak, and therefore they must have been people who must have been living in some other region. Other region, kaun sa us time pe urban civilization in which the contact could be established,
it was a Mesopotamian civilization. Therefore, the theory says that the people, they moved from this particular region towards the region of Indus Valley, where the land was also productive, the land was also rich in resources, and therefore they started following the civilization and started and emerged and reached its peak in a very short span of time. And they said that to put forward their theory, they also gave various justifications. What were the justifications that were given? They said that both the civilizations were comparatively urban civilization. अपनी थ्योरी जस्टिफाई कैसे करी? क्या बोला कि दोनों की दोनों सिविलाइजेशन, चाहे वो मेसोपोटामियन सिविलाइजेशन की बात कर रहे हैं, चाहे वो इंडस वैली सिविलाइजेशन की बात कर रहे हैं, both civilizations are, for example, comparatively urban civilizations that are there. Both were using pictographic script. Pictures were used to say, to convey what they are basically willing to convey. तो मेसोपोटामिया वाले भी और इंडस वाले भी पिक्चर यूज कर रहे थे. Both of them, they were basically using seals. The seals का मतलब क्या होता है? For example, a stamp, a mohur. दोनों के दोनों अलग अलग stamps बनाते थे. For example, seals, the seals could be of any kind that could be used to designate. For example, कोई सामान कहीं पे लेके जा रहे हैं, वहां पे ठप्पा लगा दिया, ये मेरा सामान है, मैंने एक सील के ऊपर एक सर्टन टाइप का ठप्पा लगा दिया, दूसरे ने अलग टाइप का ठप्पा लगा दिया. They also used wheel-turned pottery. Pottery was used. It was not an handmade pottery, but wheel-made pottery, comparatively better to look at. This pottery was basically being used. Both of them, they used bronze, and both of them, they also used the burnt bricks also. Therefore, on the basis of these similarities that have been said, it is said that the Indus Valley civilization emerged abruptly and reached its peak in a very short span of time. But on the other hand, when we carry out a detailed analysis, we find that there are certain fundamental differences that are existing. Fundamental differences kaise exist kar rahe the? The differences can be script. No doubt that dono ki dono civilization ki pictographic script thi. But on the other hand, inke Mesopotamia ke 900 signs the aur inke 396 signs hi use kar rahe the. Agar same civilization hoti to yahan pe bhi kam se kam 800-900 signs use hone chahiye the. That is wrong. Secondly, not only that the script has been, for example, 900 signs hai, but also has been deciphered also. In ye script padhi bhi ja chuki hai. Agar ye wali script similar hi hoti to ye bhi padhi jani chahiye thi. Therefore, pehla point galat ho gaya. Seals were used by both these people totally. इन्होंने क्या बोला कि दोनों के दोनों सिविलाइजेशन सील्स यूज कर रहे थे मोहर, बट द सील्स ऑफ मेसोपोटामिया बड़ा सिलेंड्रिकल शेप सील, इस तरीके की सील होती थी और उसमें अलग अलग इमेजेस बनी होती थी, आगे जाके आपको दिखाया भी जाएगा. एंड हरप्पन सील्स पर बेसिकली आइदर स्क्वायर सील्स और फॉर एग्जाम्पल देवर द रेक्टेंगुलर सील्स दैट वर यूज्ड. तो एंड दीज मेसोपोटामियन सील्स वर मेड ऑफ अ क्ले, मिट्टी की बनी हुई है, एंड अवर सील्स वर मेड ऑफ अ स्टोन, soft stone that is known as a statite that was basically being used at a particular point of time. Bronze, the amount of bronze that were used in Mesopotamia was less as compared to Harappans. Bricks were used, burnt bricks were used, but these bricks were not standardized, but the bricks that were used were standardized in the ratio 1:2:4 is the length is to breadth is to height. Us hisab se hamari bricks bhi hoti thi. Is it fine now? आवाज आ रही है अभी? Okay. So, therefore, on the basis of these differences that are there, we say that this foreign origin theory, the foreign origin theory, basically therefore stands rejected. कि नहीं, it was not the people who came from outside and settled in this Mesopotamia se chal kar aaye aur Indus Valley civilization bhi aage, aisa nahi hai. There must have been some other theory that has been there. So pehla point, a theory that was given that it was the people who came from outside, a theory was given by George Marshall, Mortimer Wheeler and Gordon Child, therefore it stands rejected. Pehla point clear hua aapko. For online also the first theory is correct. Chalo, yes. Okay, Anmol, Ashwarya. Now, moving to second theory. Another theory has been given is that it was the Aryans who were responsible for the starting of the Harappan civilization. कि Aryans वो थे, Aryans नहीं Harappan civilization थी. आपको think historians का नाम याद रखना जरूरी है. Theory was given by S.R. Rao, A.D. Pulaskar, K.N. Shastri, T.N. Ramachandran. इन्होंने theory दी है. They said that it was the Aryans who were responsible for the Harappan civilization.
इनको थ्योरी को जस्टिफाई करने के लिए दे हैव गिवन वेरियस लिटररी एंड फॉर एग्जांपल आर्कियोलॉजिकल एविडेंसेस. Various literary evidences and various archaeological evidences has also been given. Literary evidences means the Vedic literature mentioned the word Haryupiya. The Vedic literature mentioned the word Narmini. Archaeological evidences means the geographical area that was occupied by both of them was compared to Sapt Sindab region, Indus or iske saath wali tributaries ye ho gaya. And they also said that the evidence of horse has been found from Sarkota Adda se evidence of horse milne laga. On the basis of these evidences, these people say that it was basically the Aryans who were responsible for the growth and upcoming of the Harappan civilization. बट जब हम इसका डीपर एनालिसिस करते हैं देयर आर सर्टन फंडामेंटल डिफरेंसेस इन दिस थ्योरी आल्सो. फॉर एग्जांपल द आर्यंस एंड हरप्पंस, इनका नेचर क्या था? अर्बन थे. बट ऑन द अदर हैंड जब हम इंडस वैली सिविलाइजेशन की बात, जब नेक्स्ट टॉपिक आएगा हमारा वैदिक एज, वहां आर्यंस करेंगे, दे वुड बी लिविंग इन द रूरल एरियाज. नॉट ओनली दिस, यहां पे गॉड कौन थे? इट वाज द मदर गॉडेसेस दैट वर देयर. जब हम स्कल्पचर्स देखते हैं यहाँ पे ज्यादा मदर गॉडेसेस के देखने को मिलते हैं, लेकिन आर्यन के टाइम पे इट इज द मेल गॉडेसेस दैट वाज देयर. इकोनॉमिक एक्टिविटीज, यहाँ पे सेकेंडरी इकोनॉमिक एक्टिविटीज विच मींस आर्ट एंड क्राफ्ट, विच मींस ट्रेड एंड कमर्स वाज वेरी कॉमन. और यहाँ पे प्राइमरी एक्टिविटीज है विच मींस दीज पीपल वर एंगेज्ड इन एग्रीकल्चरल एक्टिविटीज. डिफरेंसेस आर देयर. ये लोग हरप्पंस दे वर हैविंग अ गुड अमाउंट ऑफ ट्रेड. हर एक पॉइंट को हम अलग अलग डिस्कस करेंगे. द ट्रेड वॉज इंटरनल ट्रेड, एक्सटर्नल ट्रेड, इंट्रा ट्रेड वो आपस में कर रहे हैं और यहाँ पे कोई ट्रेड ही एग्जिस्ट नहीं कर रहा. देयरफॉर डिफरेंसेस आर देयर. द नेचर, द हरप्पंस वर कंपैरेटिवली मटेरियलिस्टिक इन नेचर, दे वर वेरी मटेरियलिस्टिक. जहाँ पे जरूरत नहीं है वहाँ पे पैसा नहीं खर्च करना है. बट ऑन द अदर हैंड मटेरियलिज्म वाज लेस. Not only this, but the time period हरप्पन का mature का time period 2600 से लेके 1800 है और ये इंडिया में एंटर करते हैं फॉर एग्जाम्पल 1500. यहाँ पे the decline of the हरप्पन started around 1750 BC and these people they came to India around 1500 BC. तो यहाँ पे कितना gap हो गया? कुछ भी कर लो 250 years का gap कैसे खत्म करोगे? Therefore on the basis of the fundamental differences that are there, हम इस थ्योरी को भी मानते नहीं मानते. therefore both the theories are comparatively being rejected. इतना क्लियर है for online also. if Harappans were not being established or civilization was not being started by Mesopotamia, it was not the origin of it, take on. therefore multiple things we have to take into consideration. another theory that has been given is the indigenous region theory. Stuart Pigott, J.F. Dales, Walter Fair Service, A.N. Ghosh और D.P. Agarwal ने इन्होंने अपनी थ्योरी देने की कोशिश करी है. what was the theory that was given by these people? इसको थोड़ा सा अच्छे से समझना है. they said that certain civilizations they started coming. और इसको थोड़ा सा ध्यान से देखना. दिस इज बेसिकली आपको इंडिया का मैप देखने को मिलेगा. ये वाला रीजन पूरा पाकिस्तान वाला रीजन हो गया यहां से लेके. ये पूरे का पूरा पाकिस्तान वाला रीजन हो गया. ये पाकिस्तान हो गया. ये इंडस वैली फॉर एग्जाम्पल हम आज का हमारा इंडिया वाला मैप है. एंड दिस इज बेसिकली द मैप ऑफ अफगानिस्तान रीजन. इसको हम थोड़ा सा अच्छे तरीके से देखेंगे. व्हाट दिस थ्योरी से दैट कल वाली क्लास में हमने क्या किया था? पैलोलिथिक एज, मेसोलिथिक एज एंड नियोलिथिक एज दैट वाज देयर. पैलोलिथिक एज में द पॉपुलेशन वॉज हंटिंग एंड फूड गैदरिंग से इनका काम चल रहा था. क्लियर है इतना? इनके प्लस डोमेस्टिकेशन स्टार्टेड ऑफ एनिमल्स यहां पे फॉर एग्जांपल, प्लस एग्रीकल्चर आल्सो स्टार्टेड. एंड दिस फॉर एग्जांपल स्टार्टेड अराउंड
7000 BC in different parts of India. और बाद में कहीं पे 7500 में राजस्थान सॉरी यूपी वाले रीजन में बोलन वैली में शुरू हो गया, कहीं फॉर एग्जांपल नॉर्थ वेस्ट पार्ट में मेहरगढ़ में अराउंड 7000 BC हुआ। अब मेहरगढ़ की लोकेशन थोड़ा सा ध्यान में देखो, यहाँ पे एग्रीकल्चर कंपेरेटिवली शुरू हो गया एंड यहाँ पे व्हाट हैपेंड वाज दैट ये लोग अब नेक्स्ट डेवलपमेंट क्या हो गया, अगर एग्रीकल्चर तो करने लग गए हैं, नाउ इफ पॉपुलेशन फर्दर इंक्रीजेस अब क्या करेंगे बताओ जी, एग्रीकल्चर तो कर ही रहे हैं, अगर पॉपुलेशन और ज्यादा बढ़ गई तो क्या करेंगे, क्या करें तो खाना पीना कैसे चलेगा, पहले तो खाना है ना, ट्रेड तो बाद की बात है। अब फॉर एग्जांपल लोग गांव से शहर में क्यों शिफ्ट करते हैं, फॉर अ बेटर अपॉर्चुनिटीज, बिकॉज वहां पे उनको लगता है कि वो अपॉर्चुनिटीज नहीं मिल रही। देयरफॉर एज द पॉपुलेशन इंक्रीज्ड अराउंड 6000 BC एंड 6000 BC के आसपास आते हुए ये पाकिस्तान अफगानिस्तान वाले बॉर्डर वाले रीजन में, ये पाकिस्तान अफगानिस्तान वाले बॉर्डर वाले रीजन में सर्टन स्मॉल विलेजेस दे स्टार्टेड कमिंग अप 6000 BC के आसपास आते हैं। एंड थोड़ा सा ये आसपास वाले रीजन में क्वेटा हो गया, फॉर एग्जांपल राणा गुंडई हो गया, मेहरगढ़ हो गया, अदर रीजन दे स्टार्टेड कमिंग अप इन दिस पर्टिकुलर रीजन, यहाँ पे अफगानिस्तान के वेस्टर्न बॉर्डर में, ईस्टर्न बॉर्डर में और पाकिस्तान के वेस्टर्न साइड में सर्टेन स्मॉल विलेजेस दे स्टार्टेड कमिंग अप, फॉर एग्जांपल अराउंड 6000 BC एंड 5000 BC के आसपास अलग-अलग विलेजेस आने लगे। एंड देयरफॉर मेहरगढ़ वाज वन ऑफ द बिग विलेजेस दैट इमर्ज्ड, कुछ छोटे-छोटे विलेजेस थे, मेहरगढ़ एक कंपैरेटिवली काफी बड़ा विलेज वहां पे इमर्ज हो गया। व्हेन द बिग विलेज वाज देयर द एनवायरनमेंट वाज कंपैरेटिवली गेटिंग बेटर, as the environment was comparatively getting better, the population further increased and therefore now the subsistence agriculture that was carried on by these people, subsistence agriculture ka matlab jitna paida kiya humne utna kha liya, theek hai, when the subsistence agriculture that was done by these people was not in a full condition to fulfill the food requirement, the food requirement pura nahi kar rahe, therefore this population moved to other areas and the important thing was, for example, they moved towards this Indus Valley civilization, Indus River, and when the population increased, yahan pe hum for example isko dekhte hain, yahan pe when the population increased they moved to that particular area, aur Indus River ki jab hum comparatively baat karte hain tab ye log yahan pe aa jayenge, the villages they started coming up in this particular region, jo pehle gaon is area mein emerge hone lage the, now when they moved around 5000 BC ya 5000 BC ke aas paas aate aate, when these people moved out of these areas and they moved into the region of Indus, now the small villages they started coming around 3700 BC in the region of Indus, जब पहले यहाँ पे थे वो अब गांव को कंपैरेटिवली कहाँ आने लगे। इतना क्लियर है ऑनलाइन ऑल्सो? Now, therefore, when the villages started coming out in this particular region, तो छोटे छोटे टाउन आने लगे, जैसे अमरी हो गया, जैसे फॉर एग्जाम्पल कोटदिजी हो गया, वहां पे आसपास वाले टाउन में हो गए, और नॉर्थ वाले रीजन में फॉर एग्जांपल आपको एक मिलेगा धीरे धीरे बाद में हरप्पा वाला टाउन आने लगा, अर्ली वाले रीजन में वहां पे, और कोटदिजी यहाँ पे इस मैप में नहीं शो कर रहा, दिस एरिया दे स्टार्टेड कमिंग अप इन दिस पर्टिकुलर रीजन, और यहाँ अब क्या हो गया इंडस वैली के आसपास आते आते एंड इंडस वैली के साथ वाले रीजन जहां जहां पे रिवर्स थे, नाउ द स्मॉल विलेजेस दे स्टार्टेड कमिंग अप इन दिस पर्टिकुलर रीजन, फॉर एग्जांपल देयरफॉर यहां पे बेनिफिट होने लगा, या बेनिफिट होने लगा ए इस लैंड, आज भी ये वाली लैंड कम प्रोडक्टिव है लेकिन इंडस वाली तो कंपेरेटिवली ज्यादा प्रोडक्टिव है, देयरफॉर व्हेन दिस विलेजेस तो छोटे विलेजेस टर्नड इनटू फॉर एग्जांपल बिग विलेजेस, और ये 3700 BC से लेके
till 2600 BC, this civilization is the early phase of the Harappan civilization when the towns they started coming up around this particular region at this point of time. तो यहाँ पे इस टाइम अलग अलग टाउन से मर्ज होने लगे, जैसे कोटरिजी यहाँ पे मर्ज हो गया, अमरी यहाँ पे मर्ज हो गया, अलादिनो यहाँ पे मर्ज हो गया, बाद में हरप्पा उसके आसपास वाले रीजन में कंपेरेटिवली मर्ज हो गया. देयरफॉर द सिविलाइजेशन स्टार्टेड इमर्जिंग दिस पर्टिकुलर रीजन. इनिशियली क्या था, सब अलग अलग डिसजॉइंटेड थे, विद द पैसेज ऑफ टाइम आपस में ज्वाइंट भी होने लगे. And therefore, what I am saying is, it was an indigenous civilization that was developing. It was an indigenous civilization that was growing at this particular point of time. And dheere dheere wo develop hote gaye. Jaise Mehrgarh pehle ek village aaya, 5000 BC population badh gayi, moved into Indus Valley, land was rich and productive, aur wahan pe bade bade villages emerge hone lage. Now, when these villages were there, they started coming up in this particular region. This particular region, तो वहाँ पे छोटे-छोटे गांव emerge होने लगे कि ये सही है. For example, ये अलग-अलग villages. When these villages they started coming at this particular region because of the agriculture surplus. Agriculture surplus is there. Now, because of agriculture surplus, for example, earlier 10 people were required to produce 10 quintal of wheat because it was a subsistence agriculture that was there. अब अगर लैंड प्रोडक्टिव है, नाउ 6 पीपल वर बेसिकली रिक्वायर्ड और 5 पीपल वर रिक्वायर्ड टू प्रोड्यूस 10 टू 12 क्विंटल ऑफ व्हीट. तो 4 लोग फ्री हो गए. दोस पीपल 4 पीपल हु गॉट फ्री गॉट डिवाइडेड इनटू, फॉर एग्जांपल, कुछ आर्ट एंड क्राफ्ट करना शुरू कर दिया, कुछ फॉर एग्जांपल ट्रेड एंड कमर्स करना शुरू कर दिया. दो लोगों ने आर्ट एंड क्राफ्ट कर लिया, दो लोगों ने फॉर एग्जांपल हम ट्रेड एंड कमर्स करते हैं, तुम मैन्युफैक्चर करो, हम उसको फॉर एग्जांपल ट्रेड करेंगे, तुम मैन्युफैक्चर करना स्टार्ट करो, हम तुम्हें फॉर एग्जांपल रॉ मटेरियल लाके देंगे. दैट स्टार्टेड कमिंग अप. Therefore, with the passage of time, ऐसा नहीं है कि जो बाहर से चल के लोग आए थे. Therefore, जैसे जैसे एग्रीकल्चर सरप्लस हो गया, that led to rise in art and craft and trade and commercial activities, तो एक एक्टिविटी दूसरी एक्टिविटी को कंपेटिवली बूस्ट करने लगी. द पेस्टुरल नोमैड्स दैट वर देयर, वो थोड़ा थोड़ा धीरे ना धीरे करके अपने ट्रेडिंग एक्टिविटीज में लग गए. एंड देयरफॉर कुछ टाउन से मर्ज होने लगे, जैसे आपको बताया था अमरी, कालीबंगन, कोटदिजी, गणेशर, इनको प्रोटो हरप्पन बोला जाता है. प्रोटो का मतलब जैसे, हरप्पा जैसे लोग, हरप्पा जैसी सभ्यता, हरप्पा जैसा कल्चर, हरप्पा जैसी पॉटरी, हरप्पा जैसे सील्स, ये धीरे धीरे फॉर एग्जांपल वहाँ पे उस टाइम पे हमारे पास इमर्ज होने लगे. एंड दैट प्रिपेयर्ड अ सॉलिड मटेरियल बेस एंड विच लेड टू द प्रोसेस ऑफ क्यूमुलेटिव ग्रोथ दैट हैज बीन फाउंड एक्सप्रेशन इन द इंडस वैली. जब सब लोग मिलके एक ग्रोथ होने लगी तो वहाँ पे क्या हो गया, अब हरप्पन सिविलाइजेशन वहाँ पे इमर्ज होने लगी. तो ये ना तो मेसोपोटामिया वालों ने आके बसाया है, ना ही आर्यंस वालों ने बसा के बसाया है. तो अगर रियलिटी क्या है, इट इज द इंडिजिनियस डेवलपमेंट दैट वर टेकिंग प्लेस अराउंड 6000 BC पाकिस्तान अफगानिस्तान के बॉर्डर के ऊपर, वहां पे डेवलपमेंट होने लगी. जब वहां पे पॉपुलेशन इंक्रीज होगी तो 5000 BC के आसपास आते आते पीपल मूव्ड फ्रॉम दैट पर्टिकुलर एरिया एंड मूव्ड इनटू इंडस वैली सिविलाइजेशन वेयर द लैंड वाज कंपैरेटिवली प्रोडक्टिव. नाउ अराउंड 3700 BC द विलेजेस, स्मॉल विलेजेस, दे स्टार्टेड कमिंग आउट. अर्लियर इट वॉज पाकिस्तान अफगानिस्तान रीजन, नाउ इंडस वैली में विलेजेस आ गए. It was a process. जैसे the people got free, they got engaged into manufacturing, art and craft, trade and commercial activities. तो यहाँ पे एक base तैयार हो गया ताकि हरप्पन civilization को हम next level के ऊपर competitive लेके जा सकें. Is it clear? Online वालों को भी सबको clear है ये? Just go through the notes that has been made available to you. जो आप PDF format एक बार पढ़िए, notes हैं आपके पास. Let them read for 5 minutes.
moving ahead. The name of the topic is basically Indus Valley Civilization. It is also known as Harappan Civilization. पहले हमने किया है, for example, ये लोग कहाँ से थे? They were the local people that were there. It is also known as Riverine Civilization. It is also known as First Urbanization. It is also known as Bronze Age Civilization. अलग अलग नाम से फॉर एग्जाम्पल इसको वो समझा जाता है. आई टॉक टू मैम, वहां पे आपको वो बता देंगे. यस, आई टॉक टू. इंडस वैली सिविलाइजेशन जस्ट फॉर द रीजन दैट मेजोरिटी ऑफ द साइट्स दे वर लोकेटेड ऑन द बैंक्स ऑफ रिवर इंडस. जो इंपॉर्टेंट साइट्स है इंडस रिवर के बैंक्स के ऊपर सिचुएटेड थे और उसके आसपास वाली ट्रिब्यूटरीज के ऊपर, तो उसको इंडस वैली सिविलाइजेशन बोला जाता है. हरप्पन सिविलाइजेशन इसका नाम इसलिए बोला जाता है बिकॉज हरप्पा वॉज द फर्स्ट साइट टू बी डिस्कवर्ड. वहां पे काफी अच्छे लेवल पे एक्सकेवेशन भी करेगी. रिवराइन सिविलाइजेशन का मतलब डिफरेंट सिटीज वर देयर एंड दीज डिफरेंट सिटीज विच वर देयर दे वर लोकेटेड ऑन द बैंक्स ऑफ वन और द अनदर रिवर, जिसकी वजह से फॉर एग्जाम्पल इसको हम रिवराइन सिविलाइजेशन के नाम से भी वो जाना जाता है. फॉर एग्जाम्पल दीज आर द डिफरेंट हरप्पन सिटीज दैट आर देयर. हरप्पा है ऑन द बैंक्स ऑफ रिवर रावी, यहाँ पे है. और फॉर एग्जाम्पल अलग अलग मोहनजोदारो ऑन द बैंक्स ऑफ रिवर इंडस है, चन्नोदारो ऑन द बैंक्स ऑफ रिवर इंडस है, अमरी यहाँ पे है, पाक ये फॉर अदर एरियाज दैट आर देयर किसी न किसी रिवर के ऊपर सिचुएटेड है. फॉर एग्जाम्पल लोथल यहाँ पे बोगावा रिवर पे है, अदर ऑल सिटीज अलादिनो है यहाँ पे, अगेन कोटदिजी है यहाँ पे अगेन. तो देयरफॉर व्हाट आई एम सेइंग इज अलग ये इंडस रिवर सिस्टम कंपैरेटिव सेटअप हो गया. ये गग्गर और हकड़ा रिवर है, वहाँ पे आपको हमेशा ध्यान रखना है. ये चोलिस्तान वाला रीजन है पाकिस्तान का, ये वाला रीजन यहाँ पे हरप्पा है. जस्ट हैव अ प्रॉपर लुक एट इट. इसको ट्राइंगल बोला जाता है. हरप्पा ऑन द वन हैंड फॉर एग्जाम्पल ओवर हेयर, मोहनजोदारो दैट हैज बीन ओवर हेयर, एंड यहाँ पे बहावलपुर आपको मिलेगा. इसको क्या बोला जाता है, यहाँ पे हरप्पा है, यहाँ पे मोहनजोदारो है, और पाकिस्तान वाले रीजन में फॉर एग्जांपल यहाँ पे बहावलपुर बोला जाता है. दिस फॉर्म्स अ ट्राइंगल फॉर दिस पूरे का पूरा इंडस वैली सिविलाइजेशन. यहाँ से इंपोर्ट एक्सपोर्ट इधर उधर से करना कंपेरेटिवली आसान था. अदर एरियाज आर ऑल्सो देयर, अदर थिंग्स जिसके बारे में हम हरप्पा के बारे में कॉम्प्लेंस में डिस्कस करेंगे कि इसको बनाने की जरूरत ही क्या पड़ गई इनहॉस्पिटेबल कंडीशन के ऊपर. सुतका गेंडोर को बनाने की क्या जरूरत पड़ गई इनहॉस्पिटेबल कंडीशन के ऊपर. यहाँ पे हालत अच्छे नहीं है हरप्पा में या सुतका गेंडोर में, फिर यहाँ पे इतनी बड़ी सिटी बनाने की क्या जरूरत है. वी विल बी डिस्कसिंग दीज थिंग्स जब उसका फॉर एग्जांपल टाइम आएगा. तो यहाँ पे व्हाट आई एम सेइंग इज अलग अलग सिटीज दैट आर देयर दे आर लोकेटेड ऑन द बैंक्स ऑफ वन और अनदर रिवर, जिसकी वजह से फॉर एग्जांपल हम क्या बोलते हैं इट इज नोन एज अ रिवराइन सिविलाइजेशन दैट हैज बीन देयर. इट्स ऑल्सो नोन एज फर्स्ट अर्बनाइजेशन भी इसको बोला जाता है. मीन्स कुछ अर्बन है तो कुछ रूरल भी होगा. वन थिंग टू अंडरस्टैंड बेसिकली अर्बन इज द इकोनॉमी या लोग वहां पे रह रहे हैं. वेयर मेजोरिटी ऑफ द पॉपुलेशन इज एंगेज टू एक्टिविटीज अदर देन द एग्रीकल्चर, तो हम क्या बोलते हैं अर्बन एरिया दैट इज देयर. पीपल आर एंगेज इन टू एक्टिविटीज, एग्रीकल्चर वाले भी लोग हैं लेकिन ज्यादा लोग कंपेरेटिवली वही हैं. एग्रीकल्चर को छोड़ के दे आर बेसिकली एंगेज इन टू सेकेंडरी इकोनॉमिक एक्टिविटीज दैट मे बी आर्ट एंड क्राफ्ट, दैट मे बी ट्रेड एंड कमर्स एंड अदर एक्टिविटीज दे आर बेसिकली एंगेज इन टू. तो जिसकी वजह से अर्बनाइजेशन अर्बन फीचर्स को हम अलग तरीके से बहुत कॉम्प्रेहेंसिवली करेंगे. इट इज ऑल्सो नोन एज अ ब्रॉन्ज एज सिविलाइजेशन बिकॉज ब्रॉन्ज वॉज यूज बाई दिस पीपल टू अ गुड एक्सटेंट. तो ब्रॉन्ज एज का मतलब फॉर एग्जाम्पल इट इज अ मेटल दैट वॉज मेड बाई प्रिपेयरिंग मिक्सिंग कॉपर एंड टिन, टिन को मिला के. ये तभी मिक्स कर पाओगे अगर आपको मेटलर्जी की नॉलेज है, मेटल्स की नॉलेज है, मेटल की मिक्सिंग की नॉलेज है. देयरफॉर ब्रॉन्ज वाज मेड बाय दीस पीपल, तो इसको ब्रॉन्ज एज सिविलाइजेशन भी कंपेरेटिवली बोला जाता है. तो इंडस वैली सिविलाइजेशन को अलग अलग नाम से बुलाया जाता है. अगर किसी भी नाम से आपको क्वेश्चन पूछा जाता है दैट बेसिकली भी मीनिंग की उसी चीज के बारे में वो बात कर रहे हैं. इज इट क्लियर टू एवरी वन ऑनलाइन ऑल्सो?
ओके ओके ठीक है. तो इसको अलग अलग नाम से कंपेटिवली जाना जाता है. नाउ सेकंड इज बेसिकली द टाइम पीरियड जब इनके बारे में बात करते हैं. ऑफ द सिविलाइजेशन फर्स्ट इज अर्ली हरप्पन्स, सेकंड इज मैच्योर हरप्पन्स, थर्ड इज लेट हरप्पन्स. अर्ली हरप्पन्स की जब टाइम पीरियड की बात करते हैं, द टाइम पीरियड इज बेसिकली फ्रॉम 3500 बीसी टू 2600 बीसी. कितना टाइम पीरियड हो गया? अप्रोक्सीमेटली 900 ईयर्स. मैच्योर फेज इज बेसिकली फ्रॉम 2600 बीसी टू 1800 बीसी एंड वेयर द डिक्लाइन स्टार्टेड अराउंड 1750 बीसी का, वहां पे कंपैरेटिवली डिक्लाइन शुरू हो गया. तो ये टाइम पीरियड अप्रोक्सीमेटली अब ऐसा समझ लो कुछ 800 साल का है. जब डिक्लाइन स्टार्टेड तो लेट हरप्पन फेज 1750 बीसी टू कहीं ना कहीं पे इसको 1300 बीसी तक भी फॉर एग्जांपल इसको टाइमलाइन को देखा जाता है. दिस इज बेसिकली द टाइम पीरियड ऑफ द हरप्पन सिविलाइजेशन दैट इज देयर. अर्ली हरप्पन्स, मैच्योर हरप्पन्स और फॉर एग्जांपल द लेट हरप्पन फेज दैट कैन बेसिकली बी सीन इनटू दिस इंडस वैली सिविलाइजेशन. अर्ली हरप्पन का मतलब क्या हुआ? मैच्योर हरप्पन का मतलब आप सिंपल तरीके से समझ लीजिए, व्हेन ऑल फीचर्स ऑफ हरप्पन सिविलाइजेशन विल बी रिफ्लेक्टेड इन अ पर्टिकुलर साइट. दैट देयर मे बी सम रीजनल डिफरेंसेस दैट विल बी देयर बट ऑल फीचर्स ऑफ हरप्पन सिविलाइजेशन जैसे फॉर एग्जाम्पल रोड पैटर्न, ग्रिड पैटर्न ऑफ द रोड हम करेंगे, जैसे फॉर एग्जाम्पल पॉटरी, जैसे फॉर एग्जाम्पल ट्रेड एंड कमर्स, मैन्युफैक्चरिंग, सील्स एक्सेट्रा, अर्बन फीचर दैट हैज बीन देयर. जब इन फीचर अलग अलग जगह पे देखने को मिलेगा, हम क्या बोलेंगे, ये मैच्योर फेज हरप्पन सिविलाइजेशन का आ चुका है. तो इस मैच्योर फेज से पहले कुछ ऐसा फेज भी होगा जब फॉर एग्जाम्पल हम इवॉल्व होने की कोशिश कर रहे हैं. तो हमने पहले क्या किया था, अराउंड 3700 बीसी वेरियस विलेजेस दे स्टार्टेड कमिंग अप. अमरी, कोटदिज्जी, कालीबंगन, यहाँ पे अलग अलग विलेजेस वहां पे इमर्ज होने लगे थे. तो ये क्या, अर्ली हरप्पन फेज का टाइम पीरियड वहां पे शुरू हो गया था. Therefore, when जब अर्ली हरप्पन से comparatively बात करते हैं, when this civilization that was to start, जब अलग अलग जगह पे कहाँ पे अमरी है for example, और for example मोहनजोदड़ो है, हरप्पा है, other areas is for example कोटदिज्जी है यहाँ पे, when these areas they would be there were some differences between each other, अर्ली हरप्पन for example. जैसे initial phase में when you go to school तो क्या होता है, एक दो साल आप अपने दोस्तों के देखते हैं, कौन कौन मेरा दोस्त मेरे जैसा है, कौन कौन लड़का लड़की मेरे जैसे हैं, और फिर उसके साथ आप दोस्ती करने की कोशिश करते हो, कुछ उससे सीखते हो, कुछ उसको सिखाते हो, अदर थिंग्स दैट आर देयर. अर्ली हरप्पन फेज में देयर वर सर्टन रीजनल डिफरेंसेस दैट वर एग्जिस्टिंग बिटवीन डिफरेंट सिविलाइजेशन, बिटवीन डिफरेंट एरियाज दैट हैव बीन देयर. अलग अलग जगह पे अलग अलग डिफरेंसेस भी वहां पे इमर्ज होने लगे थे अर्ली हरप्पन की जब बात करते हैं. फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे आप देखोगे अमरी, यहाँ पे उसके पास ही है चन्नोदारो, यहाँ पे उसके पास ही फॉर एग्जाम्पल कोटदिज्जी एंड अदर एरियाज अलग अलग जगह पे, यहाँ पे फॉर एग्जाम्पल हरप्पा बना हुआ है. इनिशियली व्हेन दीज एरियाज दे वर स्टार्टेड डेवलपिंग, तो हरप्पा अलग होगा, कोटदिज्जी अलग होगा, अमरी अलग होगा, चन्नोदारो अलग होगा, अलग अलग पैटर्न, अलग अलग लोग वहां पे रह रहे होंगे. देयरफॉर दे मस्ट बी फॉलोइंग डिफरेंट कल्चरल प्रैक्टिसेस आल्सो, अलग अलग प्रैक्टिस को भी फॉलो कर रहे होंगे. द सिमिलर डिफरेंसेस दे कंटिन्यू टू एग्जिस्ट. फॉर एग्जांपल देयर वर अदर इंपॉर्टेंट साइट्स दैट वर डेवलपिंग एंड कमिंग अप, पादरी इन गुजरात, अमरी इन पाकिस्तान. रीजनल डिफरेंसेस वर देयर फॉर एग्जांपल बिटवीन डिफरेंट साइट्स. अमरी हाउसेस वर मेड ऑफ स्टोन एंड मड ब्रिक, हाउसेस स्टोन और मड ब्रिक के बने थे. And fortified settlements were there. Settlements की for example चार दीवारी करी हुई थी. Why was the need for this fortification was there was early phase what was developing was
some people were moving from one part to another part. For example, they were carrying on the domestication of animals, plus they were herders. Certain people has taken up to agriculture. As this area was comparatively more productive, तो बाद में दूसरे लोग भी वहां पे आके रहने लगे होंगे. And कुछ जैसे art and craft हुआ and trade and commerce शुरू हुआ, तो ये लोग comparatively अमीर होने लग गए थे. These people were also comparatively becoming rich, but not everyone. तो जो herders होते हैं एक दूसरे से move करते हैं, इनकी tendency होती है कि दूसरों से लूट लो, जो इतना हम for example लूट सकते हैं. Therefore, बहुत सारी हरप्पन सिटीज है जिसके इनिशियल फेज में चार दीवारी आपको ऐसे करके देखने को मिली थी, जस्ट फॉर द रीजन दैट दे वांटेड टू प्रोटेक्ट देयर वेल्थ आल्सो फॉर दिस पीपल. तो वहां पे क्या हुआ, द फोर्टिफाइड सेटलमेंट्स हैव बीन फाउंड इन द अर्ली फेज इटसेल्फ. कोट दिस जी, वहां पे भी आपको डिफेंसिव वॉल अराउंड द सेटलमेंट देखने को मिलती है. मेहरगढ़, इट बिकेम रिच, रिच टाउन था बिकॉज देयर वाज अ कांस्टेंट टाई अप रिलेशनशिप विद ईरान आल्सो. तो ईरान वालों के साथ हमेशा इनका ट्रेड हो रहा था, जिसकी वजह से अमीर हो गए थे. कालीबंगन राजस्थान में मड ब्रिक हाउसेस था और ब्रिक्स वर वेरी स्टैंडर्डाइज्ड. फॉर एग्जांपल 1:2:4 आपको जैसे भी बताया था. एंड प्लोड फील्ड सरफेस वॉज देयर, हल से के साथ वो खेती करते थे, देयरफॉर प्रोडक्टिविटी कंपेरेटिवली ज्यादा होती थी. सिमिलर वॉज सर्टन डेवलपमेंट जैसे हड़प्पा, बिरन्ना, धोलावीरा एक्सेट्रा थे. इनिशियल फेज में हम क्या बोल रहे हैं, कहीं पे फोर्टिफाइड सेटलमेंट्स है, कहीं पे फॉर एग्जाम्पल ट्रेड लिंक्स है, कहीं पे अच्छे घर बने हुए हैं, कहीं पे फॉर एग्जाम्पल प्लोड फील्ड देखने को मिलता है. लेकिन दीज वर रीजनल एंड आइसोलेटेड सेटलमेंट्स और डेवलपमेंट दैट वर टेकिंग प्लेस. कहीं पे कुछ है, कहीं पे कुछ है, लेकिन ऐसा नहीं था कि हर कुछ एक ही जगह पे था. दैट वॉज नॉट द केस. तो देयरफॉर इनिशियल फेज में देयर वर रीजनल डिफरेंसेस दैट वर एग्जिस्टिंग एट दिस पॉइंट ऑफ टाइम. ये अर्ली फेज का जब टाइम पीरियड की हमने बात करी है, इट इज बेसिकली क्या टाइम पीरियड है, 3500 BC से लेके बताओ 2600 BC का टाइम पीरियड की कंपैरेटिवली जब ये बात हो रही है, तो इट इज अ टाइम गैप ऑफ अप्रोक्सीमेटली 900 ईयर्स. इन द 900 ईयर्स द पीपल ऑफ अमरी, पादरी, कोटदीजी, दे वर इंटरेक्टिंग विद ईच अदर. जब एक दूसरे से बातचीत कर रहे हैं, तो जस्ट एन एग्जांपल, टेक एन एग्जांपल, द पीपल ऑफ मेहरगढ़ आर कंपैरेटिवली वेरी रिच बिकॉज इनका ईरान के साथ ट्रेड है. बट इनके हाउसेज आर कंपेरेटिवली नॉट गुड, अच्छे घर नहीं बने हुए हैं. तो ये लोग सोचने लगे कि ऐसे पैसे का भी क्या फायदा अगर हम अच्छे घर नहीं बनाते. तो ये क्या बोलते, लेट अस लर्न फ्रॉम कालीबंगन, यहाँ पे अच्छी ब्रिक्स यूज करते हैं, तो इनसे हम कुछ सीख लेते हैं. कालीबंगा वाले सोचने लगे यार, अगर मेहरगढ़ वाले लोग, इफ दीज पीपल कुड बिकम रिच बाई ट्रेड विद ईरान, तो हम क्यों ना ट्रेड स्टार्ट करने लगे. These people also started thinking कि हम क्यों ना ट्रेड करने लगे. And जिनके पास fortified settlements नहीं थी, they people started thinking कि हम fortified settlements बना लेते हैं, because अपने wealth तो है, लेकिन wealth को protect करना भी तो हमारी जिम्मेवारी है. And plowed field, कालीबंगा में productivity बहुत ज्यादा होती थी, just for the reason that they were carrying on plow activities, हल चलाते थे, जिसकी वजह से प्रोडक्टिविटी ज्यादा हो जाएगी. बी द सीड कुड बी फॉर एग्जाम्पल सोन इन अ कंपेरेटिवली बेटर वे. तो वहां पे क्या होता, एक दूसरे से कनेक्टिविटी आने से दे स्टार्टेड लर्निंग फ्रॉम वन अनदर. धीरे धीरे आपस में टेक्नोलॉजिकल डेवलपमेंट्स आल्सो स्टार्टेड टेकिंग प्लेस. लार्ज नंबर ऑफ विलेजेस अकर इन दिस पीरियड. द यूज नाउ कांस्टेंट डेवलपमेंट्स वर टेकिंग प्लेस. Copper were used, wheel was used, plow was used. Initially, there were really regional tradition that come up. लेकिन regional tradition धीरे धीरे comparatively collective tradition की तरह emerge होने लगा. एक दूसरे को they started following. If one person can be rich by acting into, entering into a trading activities with other, तो हम क्यों नहीं अमीर हो सकते. If one person can have a good houses, तो हम क्यों नहीं रख सकते. If one person can have a fortified house, तो हम क्यों नहीं रख सकते. Therefore, they started learning. Evidence of greenery, defense wall, long distance trade, uniformity in pottery, they started coming out throughout the Indus Valley region. Initially, it was a regional culture, it was a regional tradition that started coming up, but with the passage of time, similar kinds of pottery, similar kinds of deity, similar kinds of terracotta mother figurines, photographs, wo comparatively aane lagi. Initially, it was a distinct original tradition that was there. Lekin similarities started emerging. Jisne ek wave tayar kar diya taki Harappan civilization compared to evolve tarike se ho sake.
एक यूनिफिकेशन होने लगी. यूनिफिकेशन कैसी? द यूनिफिकेशन ऑफ टेक्नोलॉजीज. हर जगह पे टेक्नोलॉजी सेम है. यूनिफिकेशन ऑफ आइडियोलॉजीज के हम ट्रेड करके अपने आप को ग्रो करना है. इट वाज द ट्रेड दैट वाज बेसिकली इन द कंसीडरेशन दैट वाज द जॉइनिंग फैक्टर ऑफ ऑल दिस. सबको इकट्ठा करने के लिए ट्रेड था. एंड रिलीजन वाज नॉट अ बाइंडिंग फैक्टर. कहीं भी बाइंडिंग फैक्टर देखने को नहीं मिलता. तो वहां पे क्या है? आइडियोलॉजिकल यूनिफिकेशन होने लगा. वहां पे क्या है? टेक्नोलॉजिकल यूनिफिकेशन होने लगा. जिसका मतलब क्या है? लेट अस लर्न फ्रॉम वन अनदर. दिस डेवलपमेंट दे स्टार्टेड कमिंग अप इन दिस पर्टिकुलर रीजन इज बेसिकली द कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ द अर्ली हरप्पन फेज. तो अर्ली हरप्पन फेज में देयर कैन बी डेफिनेट क्वेश्चन दैट व्हेन कैन बी कमिंग कि अर्ली इट वाज द यूनिफिकेशन दैट वाज सीन और इन द अर्ली हरप्पन फेज दैट प्रिपेयर्ड द सॉलिड बेस फॉर द मैच्योर हरप्पन फेज. राइट अ क्वेश्चन. The initial differences were overcome in a time span of 900 years leading to the evolution of Indus Valley culture or civilization. Discuss. The initial differences were overcome in a time span of 900 years leading to the evolution of Indus Valley civilization. Discuss. हाँ जी बताओ इसमें क्या क्या पॉइंट लिखोगे. अभी लिखो दो. टेक योर टाइम. टेक 5-3 मिनट्स और फिर बताओ क्या क्या लिखोगे. ऑनलाइन वाले एक बार यहीं पे बता दो. एक बार लिखो, 2-3 दिन लिखेंगे फिर उसके बाद आपको बताएं. ट्राई टू अभी पॉइंट्स लिखने की कोशिश करो. इसको अरेंज करना अभी थोड़ा सा विल टेक 2-3 डेज 4 डेज 5 डेज अ वीक. फिर उसके बाद वहां पे आएंगे. एक बार सिर्फ लिखे जो भी मन में आ रहा वो लिखो. ऑनलाइन वाले पॉइंट्स लिख के भेजते रहूं.
हाँ जी बताओ जल्दी। जो भी मन में अभी गलत सही मत वो देखो, अभी बस लिखना है, पॉइंट्स लिखने हैं। गलत सही होगा वो हम बाद में देखेंगे, अभी नहीं। अभी जो भी मन में आ रहा है, माइंड में आ रहा है, जो भी समझ में आया है वो लिखने की कोशिश करो। अदर थिंग्स वी विल बी टेकिंग ऑन लेटर। अभी कोई वर्ड लिमिट नहीं, कोई कुछ नहीं है, बस अभी लिखने के एक बार हाथ चलाना है। उसके बाद 3-4 दिन के बाद आपको गाइड करेंगे, ऐसे ऐसे करके भी लिखना पड़ेगा। निकिता ठीक है काफी हद तक। कंपैरेटिवली या सिंपल जो आपको पहले बताया था, इनिशियल डिफरेंसेस वर ओवरकम इन टाइम स्पैन ऑफ 900 ईयर्स। इनिशियल डिफरेंसेस का मतलब जो 3500 से लेके 2600 बीसी तक आपस में रीजनल कल्चर्स पर बेसिकली कमिंग अप, कहीं पे कुछ है कहीं पे कुछ है। अमरी में फॉर एग्जांपल आपको अलग चीज देखने को मिलेगी, कोट दिजी में अलग चीज है, मेहरगढ़ में अलग चीज है, कालीबंगन में अलग चीज देखने को मिलेगी। अदर थिंग्स आर देयर, इनिशियल डिफरेंसेस वर देयर। दीज डिफरेंसेस व्हिच वर बेसिकली कमिंग अप, दे वर ओवरकम बेसिकली इन द कॉन्टेक्स्ट दैट नाउ लेटर ऑन विद द पैसेज ऑफ टाइम यूनिफिकेशन वॉज डेवलपिंग ऑफ टेक्नोलॉजी। Unification what up developing of ideological unification, technological unification के बाद हम आगे जाके फिर इसको काफी elaborate तरीके से करेंगे कैसे है। And ideological unification, for example, it was the economic aspect that was a binding factor and not the religious aspect. Ideological means, for example, these people were comparatively materialistic in nature. Ideological aspect का मतलब हुआ they wanted to go for a trade. Multiple other things we would be doing. जो बाद में एक काफी इवॉल्व तरीके से जब इसको सिविलाइजेशन के बारे में हम करते जाएंगे तो वहां पे आपको टेक्नोलॉजिकल यूनिफिकेशन और आइडियोलॉजिकल यूनिफिकेशन दोनों तरीके के पॉइंट्स ऑटोमेटिकली इसमें ऐड हो जाएंगे। बट ध्यान में रखना कि इट हैज टू बी दीज थिंग्स दैट हैज टू बी केप्ट इनटू माइंड दैट इनिशियली देयर वर सर्टेन डिफरेंसेस, कहीं पे कुछ वैल्यूबल है कहीं पे कुछ वैल्यूबल है, बट विद द पैसेज ऑफ टाइम एक यूनिफिकेशन की तरह वहां पे इमर्ज होने लगा। अर्बन सिटीज ऑफ हरप्पा कनेक्टेड थ्रू द ट्रेड लिंक्स आइडिया स्टाइल। हाँ वो एश्योर है, वो सेकंड फेज में आएगा, अभी इनिशियल फेज में नहीं। तो हमने देखा कि डिफरेंसेस थे एंड दे केप्ट ऑन इंटरेक्टिंग विद ईच अदर एंड दे केप्ट ऑन लर्निंग फ्रॉम ईच अदर। अभी ठीक है, इज इट फाइन नाउ? एक बार ये पढ़ो जो अभी आपको पढ़ाया है, पॉइंट्स जो आपको अपलोड करे हुए हैं या पढ़ो, फिर इसके बाद आगे मूव करेंगे। Because history is basically, अगर conceptual clarity से आपको बताया जाएगा, things are comparatively very simple. नहीं तो factual information याद करने की कोशिश करोगे तो बहुत ज़्यादा हो जाएगा, that will be a problem. तो कोशिश पूरा एक conceptual clarity के ऊपर ही रहेगा कि कैसे कैसे करके आपको वो समझाया जा सके। एक बार पढ़ो फिर आगे move करते हैं। The next is
जो मेच्योर वाली साइड्स है वो अलग अलग करेंगे, डिक्लाइन वाला पार्ट हम अलग करेंगे. नाउ हु वर दीज पीपल, ये लोग कहाँ से आए थे और कैसे लोग थे वो हमें देखना पड़ेगा. हरप्पन सिविलाइजेशन के बारे में हमने एक पॉइंट किया था, इट इज बेसिकली एन अर्बन सिविलाइजेशन दैट हैज बीन देयर. कहीं पे कुछ रूरल भी होगा. अर्बन सिविलाइजेशन बेसिकली मींस दैट दीज पीपल वर एंगेज्ड इन टू एक्टिविटीज अदर देन द एग्रीकल्चर. और अर्बन के फीचर जो आज हम देखते हैं, जो शहरों में अवेलेबल है गांव में नहीं अवेलेबल है, वो वहां पे उस टाइम पे भी कुछ ना कुछ हद तक देखने को मिलेंगे. इनिशियली द टाउन वर डिवाइडेड इन टू टू पार्ट, फॉर एग्जाम्पल द सिटाडल एंड द लोअर टाउन. सिटाडल मतलब एक नॉर्मल कॉमन टर्म है जिसका मतलब कुछ भी एक रेज्ड प्लेटफॉर्म के ऊपर बना हुआ है, रेज्ड प्लेटफॉर्म के ऊपर एक स्ट्रक्चर बना हुआ है. और दूसरा लोअर टाउन का मतलब जो आम लोग वहां पे रह रहे हैं. आज के टाइम में अगर राजस्थान में जाओगे आपको ऐसी बिल्डिंग्स कंपैरेटिवली काफी देखने को मिलती है जहां पे रेज्ड प्लेटफॉर्म पे एक किला बना हुआ है, इसको सिटाडल बोला जाएगा. और ये एक आप उसमें जो पूरे का पूरा शहर बसा हुआ है उसको कंपैरेटिव लोअर टाउन का नाम दे देंगे. देयरफॉर इट वाज अ सिटाडल दैट वाज देयर मेड ऑन अ रेज्ड प्लेटफॉर्म. जब प्रोटेक्शन की बात है, अगर यहाँ पे आज जयपुर या कहीं पे भी जाके देखते हैं तो किले ये बने हुए हैं, तो यहाँ पे राजे रहते हैं या आम लोग रहते हैं. So the kings that must be living at that particular point of time. उसी तरीके से अगर हम हरप्पा मेसोपोटामिया सॉरी हरप्पा या मोहनजोदारो की अलग अलग ये वाला देखने की कोशिश करते हैं, they were made on a raised platform. जब raised platform की comparatively यहाँ पे बात आ जाती है, means it was comparatively the rich people who must be living in this people. Who were the rich people? वो हम comparatively आगे जाके बात करेंगे. तो यहाँ पे the city was divided into two, into citadel and the lower town. So there were different types of towns that were existing in the Harappan civilization. हम urban की बात करते हैं तो towns भी अलग अलग तरीके के वहां पे होते थे. There may be a town, for example, in which, for example, ये citadel है और ये lower town है. That citadel may be surrounded by, for example, a boundary wall. This is one category of town. Second category of town can be a citadel and a lower town. Both of them, they are basically surrounded by a separate boundary wall. Citadel bhi surrounded hai aur lower town bhi, for example, surrounded hai. There may be a third category of town where a citadel may be there, a lower town may be there, and they may be surrounded by what is called as a common boundary wall. A fourth category of town may be there where a citadel is there, a lower town is there, and none of them is being surrounded by a boundary wall. The fifth type of town can be there, a single town है जहाँ पे कुछ division ही नहीं देखने को मिलती है, एक ही town है वहाँ पे. A sixth category of town may be citadel, a lower town and a middle town may be also be there. और citadel for example ऐसे करके surround भी किया जा सकता है. तो there were six different types of towns that were there that may be seen in the Harappan civilization at this point of time. तो ये क्या है कि basically एक urban civilization है. When we talk about this Harappan town, urban areas, it was, for example, must be the rich people that may be living over it, or inko assist karne wale, for example, dusre log yahan pe rehte the. These people were engaged into activities. These people were engaged into activities other than agriculture. Jo log gaon mein log reh rahe the, wo paas thoda sa dur bhi ho sakta tha. They may be engaged into activities which are basically agriculture. Or for example, certain type of manufacturing will also be done by these people. कि यहाँ पे कुछ ना कुछ manufacture कर रहे हैं, supplying to these people, and these people are carrying on trade with other areas. तो वो for example, Mesopotamia के साथ या किसी और areas के साथ वहाँ पे comparatively वो trade करने की कोशिश कर रहे हैं. तो पहले बात क्या है? It is basically an urban civilization. The towns were divided into citadel and lower town. Citadel शब्द का मतलब है fort, एक raised platform के ऊपर एक किला type सा comparatively बना हुआ, उसकी boundary wall भी करी हुई है. Firstly, not only this, for example, Harappa and Mohenjo-daro citadel को जैसे आपको बताया था brick wall, word bricks etc. है. The drainage and memory भी आपको कोई fortification देखने को नहीं मिलती है. The drainage system was also very, जैसे आजकल शहरों में अच्छा drainage system पाया जाता है, उसी तरीके से हरप्पा में भी इस तरीके का drainage system भी comparatively आपको देखने को मिलता है. And the drainage system was developed, यहाँ पे पानी का inlet और outlet दोनों हो सकता है. Therefore, the bricks, burnt bricks were basically used in this. और चूना type etc. भी use किया जाता था. और देखो नीचे भी for example bricks बनी हो लगी हुई हैं.
नहीं, क्यों? बिकॉज दे डू नॉट वॉन्ट द डस्ट पार्टिकल शुड बेसिकली बी कमिंग इन टू द वॉटर, ताकि प्योर पानी में कंपेरेटिवली ब्रेक करते थे. देयरफॉर इट वाज दिस टाइप दैट वाज देयर. नॉट ओनली दिस, द बर्नड ब्रेक्स वर आल्सो बीइंग यूज्ड, जैसे पहले ही बता चुके हैं. फॉर एग्जाम्पल द कॉमन ब्रेक्स दैट हैज बीन यूज्ड एज अ, जब हम शहर में जा रहे हैं ट्रेड कर रहे हैं, इट वॉज बेसिकली करंसी वॉज नॉट देयर, तो बार्टर सिस्टम ही फॉलो करोगे. जब करंसी नहीं है तो बार्टर सिस्टम ही फॉलो करोगे. बार्टर सिस्टम फॉलो करोगे, आपको वेट्स एंड मेजर्स भी तो चाहिए होगा. देयरफॉर डिफरेंट टाइप्स ऑफ वेट्स एंड मेजर्स फॉर आल्सो बीइंग यूज्ड बाय दिस पीपल. वेट्स एंड मेजर्स का अलग तरीके से फिर करेंगे एक्सटेंसिव, जब हम अपन इकोनॉमी की कंपेरेटिव बात करेंगे. ग्रीनरी की जरूरत है वहां पे. फॉर एग्जाम्पल द पीपल आर लिविंग इन दिस एरिया, तो सिटाडल वाले खुद तो कुछ काम नहीं करेंगे. दे वुड बी फॉर एग्जाम्पल डिपेंडेंट अपॉन अदर पीपल फॉर देयर, फॉर वहां पे करने के लिए. Just for an example, if we locate where is Harappa located on the map, अगर हम हरप्पा की comparatively बात करते हैं, अगर यहाँ पे देखेंगे, Harappa is located comparatively in this particular region. यहाँ पे Harappa locate है. Harappa is located over here. Comparatively. एक ऐसी जगह है जहां पे प्रोडक्टिविटी इतनी ज्यादा नहीं थी. दे वर बेसिकली डिपेंडेंट अपॉन जो आसपास में एग्रीकल्चर प्रोडक्टिविटी वहां पे हो रही थी आसपास में. एंड दे वर आल्सो डिपेंडेंट अपॉन द पीपल हु वर इन्वॉल्वड इनटू सर्टेन मूवमेंट ऑफ द एनिमल्स, उनके साथ डिपेंडेंट थे. लेकिन यहां के ऊपर टाउन बनाने का, हरप्पा का टाउन बनाने का एक ही कारण था कि यहां से सेंट्रल एशिया से रॉ मटेरियल इजिली लाया जा सकता था. Not only Central Asia से raw material लाया जा सकता है, that could also be moved to other parts of Harappan civilization also. तो यहाँ पे firstly, secondly, अगर trade करना है Central Asia में export भी किया जा सकता था, और वहाँ से land route में Mesopotamia से भी सामान भेजा जा सकता था. The Harappa was basically established with this thing in mind कि चाहे वहाँ पे inhospitable condition है, लेकिन town इसलिए बना रहे हैं because Central Asia से import करना या export करना, or from there exporting through land, for example, towards this is your Mesopotamia, वहाँ से comparable trade किया जा सकता था. उसी तरीके से सुतका गेंडोर, यहाँ पे एक town establish किया गया था in an inhospitable condition. Flooding another problem was there वहाँ पे. उसके लिए क्या किया गया, स्टोन के साथ उसकी फोर्टिफिकेशन भी करेगी. चार दीवारी कैसे करेगी स्टोन के साथ, क्यों? बिकॉज़ बहुत ही फार फ्लंग एरियाज में है, कनेक्टिविटी अच्छी नहीं है, कोई भी आपको लूट सकता है. देयरफॉर स्टोन फोर्टिफिकेशन बाद दिया कि इजली टूटे भी ना. व्हाई? बिकॉज यहां से इनके साथ ट्रेड करना इन लोगों के साथ ट्रेड करना कंपेरेटिवली इजली हो सकता है. इन लोगों के साथ ट्रेड करना आसान है, इन लोगों के साथ ट्रेड करना आसान है. Why? Because for example, Sutka Gandhar was basically being established at this particular point of time. क्यों? और ये trading वाले region हमेशा एक urban areas ही वहाँ पे रहने की कोशिश करी जाएगी. Drainage system was developed, burnt bricks were used, weights and measures, greenery was there. Now these people will not be working themselves, they would be needing certain slaves also or other people or workers also. तो क्या होगा? इनके लिए food grains के लिए greenery भी बनाई जाएगी. In Harappa इस तरीके से अलग अलग छह ग्रेनरी है यहाँ पे, ऐसे रोज बनी हुई हैं 1, 2, 3, 4, 5, 6. और उसी तरीके से यहाँ पे भी 1, 2, 3, 4, 5, 6 ऐसे 12 ग्रेनरीज बनी हुई हैं ऊपर और नीचे. बेसिकली द कॉन्टेक्स्ट देयर, द फूड ग्रेन वाज बेसिकली बीइंग रिक्वायर्ड. फॉर एग्जांपल ये मोहनजोदड़ो की ग्रेट ग्रेनरी है. Food grain was required by the, for example, the rich people who was living and those people who were completely dependent upon them. So, वहाँ पे क्या हुआ? वहाँ पे granaries भी बनाने लगी, बड़ी-बड़ी granaries हैं. Slaves quarters were also there. Slaves थे, क्यों? हमें कैसे पता लगता slave quarter? For example, एक ये room बना हुआ, उसकी यहाँ से लेके इतनी ही height है, मेरे इतने height यहाँ तक. That was basically, हमें कैसे पता लगता है? It was basically a slave quarter, just for the reason कि उसमें कोई सीधा नहीं खड़ा हो सकता. One person has to be bended. That clearly gave कि कुछ नौकरों के रहने के लिए जगह comparatively बनाई गई थी. That was there at that particular point. All these things, चाहे slave quarter है, चाहे granary है, चाहे for example uniformity है, चाहे roads that were established by these people, they used to cut each other at 90 degree. It was the grid pattern of roads that were followed, ताकि roads आपको 90 degree के ऊपर ही cut कर रही है. Majority things that were there.
there were, for example, two houses are there. There was a space between two houses just for the reason that the Harappans were very much concerned about their privacy. Not only that there was space between the two houses, but also किसी भी घर के खिड़की यहाँ पे नहीं मिलेगी आपको, या तो खिड़की यहाँ पे मिलेगी फॉर एग्जाम्पल, या साइडवेज पे देखने को मिलेगी। तो भाई यूनिफॉर्मिटी एक ही तरीके का सब जगह पे था, ड्रेनेज सिस्टम वाज कंपैरेटिवली वेल डेवलप्ड। तो वहां से क्या निकल के आता है, देयर सर्टेन पीपल दे स्टार्टेड थिंकिंग कि बिकॉज ऑफ दिस यूनिटी यूनिफॉर्मिटी दैट वाज देयर, देयर मस्ट हैव बीन सम सेंट्रल अथॉरिटी दैट मस्ट हैव बीन एग्जिस्टिंग। कोई ना कोई तो सेंट्रल अथॉरिटी वहां पे एग्जिस्ट कर ही रहा होगा जिसकी वजह से ये है। नाउ Who must be a central authority? कुछ लोग बोलते हैं it must be a king, राजा होगा कोई। Some people say it may be a priest, कोई बाबा होगा, because the bearded priest has also been found, और भी ज्यादा हम आगे करेंगे। Some people say it must be a merchant, because जैसे हरप्पा की इकोनॉमी डिक्लाइन होगी, हरप्पन सिविलाइजेशन कंप्लीटली वहां पर डिक्लाइन होने की। Therefore, there are three views that are coming up. अगर uniformity चाहिए, तो uniformity चाहिए के लिए कि लोगों के सिर के ऊपर डंडा चाहिए, तभी तो बात मानेंगे। तो क्या या तो कोई राजा होगा, या बाबा होगा, या for example merchant होगा। It is not clear that who was it, but under all the possible condition, it can be said that it must be a merchant who may be controlling. कोई बिल्कुल क्लियर कट नहीं है, लेकिन फिर भी ये कहा जा सकता है कोई कोई ना कोई मर्चेंट वहां पे होगा जो फॉर एग्जांपल एक सेंट्रल अथॉरिटी की तरह वहां पे मेंटेन कर रहा होगा। तो वहां पे क्या है, अ सम सॉर्ट ऑफ मर्चेंट मे बी देयर हु मे बी अ सेंट्रल एक्टिंग एज सेंट्रल अथॉरिटी एट दिस पर्टिकुलर पॉइंट ऑफ टाइम। पहला पॉइंट क्लियर हुआ, ऑनलाइन वालों को भी पहला पॉइंट क्लियर हुआ। Next, the social cultural life was highly evolved. The social cultural life इनकी काफी ज़्यादा developed थी. For example, the children they used to play with the toys. अब toys कैसे? For example, ऐसे करके indoor games were basically being used by these people. Indoor, जैसे-जैसे आप evolve होते जाते हो, आप indoor game खेलोगे. आजकल जैसे बच्चे मोबाइल पे खेलते, पहले बाहर खेलते थे, बिकॉज पहले डेवलप्ड नहीं था देश उतना, अब कंपेरेटिवली डेवलप्ड है, तो इंडोर गेम्स वर देयर। एंड नॉट ओनली दिस, जो बड़े लोग थे, मैच्योर लोग थे, वो चेस खेलते थे, द चेस वाज आल्सो प्लेड बाय दिस पीपल। पीपल वाज देयर फॉर एग्जांपल डांसिंग, डांस भी करते थे, द इमेज ऑफ अ डांसिंग गर्ल हैज बीन फाउंड वहां पे फॉर एग्जांपल, काफी अच्छे तरीके से द बैंगल्स हैव बीन वर्न, द हैंड हैज बीन केप्ट ऑन अ हिप, यहां तक बैंगल्स डाली हुई विच इंडिकेट दैट वो डांसिंग गर्ल की इमेजेस है। वेन लिपस्टिक, वैनिटी बॉक्स, मेटल स्टोन वाज फाउंड, और यहां पे फॉर एग्जांपल एक हार सा भी इन्होंने फॉर एग्जांपल डाला हुआ है इसने, देयरफॉर व्हिच कंपैरेटिवली इंडिकेट दैट फॉर एग्जांपल इस तरीके से लोग, पीपल दे यूज्ड टू हैव। नॉट ओनली दिस, बट प्रीडोमिनेंस ऑफ सेकेंडरी इकोनॉमिक एक्टिविटीज, जैसे अभी भी कर रहे थे एक्टिविटीज अदर देन एग्रीकल्चर दैट वाज देयर, ट्रेड एंड कॉमर्स के बारे में डेवलप फॉर्मेट में करेंगे। इकोनॉमिक सेंटर भी अलग अलग थे, हरप्पा था, चन्नोदरा था, अलग अलग सेंटर्स इमर्ज होने लगे थे। एक्सटर्नल ट्रेड जैसे आपको मैप में भी दिखाया था, बाद में फिर करेंगे, मेसोपोटामिया और पर्शिया के साथ काफी ज्यादा था। मल्टी क्लास सिविलाइजेशन थी, मतलब कि यहाँ पे अमीर और गरीब लोग भी थे। हमें कैसे पता लगता है कोई अमीर है या गरीब है, जस्ट फॉर द रीजन दैट अगर अमीर है तो घर बड़े होंगे, अगर अमीर है तो ग्रेव गुड्स भी कंपेरेटिवली काफी ज्यादा मिलेंगी उसमें, ग्रेव और ग्रेव गुड्स भी कंपेरेटिवली वहां होंगे। इतना अमीर है उसको बोले काफी ज्यादा उसकी कवर में वहां पे देखने को मिलेगा। दीस थिंग्स वर आल्सो फाउंड ओवर देयर आल्सो, जो अमीर लोग थे दे वर फॉर एग्जांपल हाउसेस वर देयर, बिग हाउसेस वर देयर, एंड कुछ हाउसेस डबल स्टोरी भी वहां पे फॉर एग्जांपल देखने को मिलते हैं कि स्टेट वहां पे जा रही है। इट वॉज एन हेट्रोजीनियस पॉपुलेशन, अलग अलग लोग थे। जब उनका कार्बन 14 एनालिसिस करते हैं तो पता लगता है प्रोटो ऑस्ट्रोलाइट के फीचर भी हैं, कुछ मंगोल के फीचर भी हैं, मेडिटेरेनियन के फीचर की, अल्पाइन के फीचर भी हैं। मींस दीस पीपल मस्ट हैव बीन लिविंग द पर्टिकुलर रीजन इसके आसपास कहीं पे रह रहे हैं। ब्रॉन्ज एज सिविलाइजेशन भी बोला जाता है बिकॉज ऑफ द यूज ऑफ ब्रॉन्ज दैट वाज देयर। इट वाज अ रिवराइन सिविलाइजेशन बिकॉज इंपॉर्टेंट सिटीज वर लोकेटेड ऑन द बैंक्स ऑफ वन और अदर रिवर, जैसे हड़प्पा रावी के ऊपर है, मोहनजोदारो इंडस, चन्नोदारो इंडस, कोटतिजी इंडस,
अलादिनो इंडस रोपड़ सतलुज, तो एक यहाँ पे लोथल बोगावा कालीबंगन गंगर, तो अलग अलग आपको सभी का नाम याद रखने की जरूरत नहीं है, चार पांच का नाम पता होना चाहिए और कौन सी रिवर के ऊपर सिचुएटेड थे, तो वहाँ पे इनका रिवराइन सिविलाइजेशन भी कम्पेटिवली था, तो आपको मैप के थ्रू भी दिखाया जा रहा है डिफरेंट सिटीज दैट आर देयर। यहाँ पे फॉर एग्जाम्पल आप चन्नोदारो है, अलादिनो है, कोटदिजी है, मोहनजोदारो है, नौसराहो है, कालीबंगन इज देयर, हरप्पा इज देयर, जलीलपुर इज देयर, बनावली इज देयर, तो देयर डिफरेंट सिटीज दैट आर देयर लोकेटेड ऑन धौलावीरा है फॉर एग्जाम्पल, रंगपुर है, लोथल है, सरकोटाडा है, दीज डिफरेंट एरियाज दैट आर देयर, तो अलग अलग जगह पे अलग अलग रिवर्स के किनारों के ऊपर बना हुआ था, इसके चलते हम क्या बोलेंगे, इट इज बेसिकली रिवराइड सिविलाइजेशन दैट वाज बेसिकली देयर एट दैट पॉइंट ऑफ टाइम। नॉट ओनली दिस, इनका टेक्नोलॉजिकल नो हाउ भी कंपैरेटिवली काफी ज्यादा डेवलप था, इट वॉज डेवलप्ड बिकॉज अगर आपने ग्रेट बाथ बनाना है, एक बड़ी सी बिल्डिंग है ग्रेट बाथ का आगे भी करेंगे, बड़ी सी असेंबली है, डॉकयार्ड बनाना है, तो आपको सिविल इंजीनियरिंग स्किल्स चाहिए, तभी तो आप बड़ी बड़ी बिल्डिंग्स बना पाओगे, अगर नहीं है तो नहीं पाओगे। सर्जरी की एक्सपर्टाइज भी देखने को मिलती है, फॉर एग्जाम्पल ये स्कल है, इसमें अलग अलग होल्स हुए हुए हैं जिसके कंटेक्स्ट कि यहाँ पे कोई ना कोई सर्जरी करी हुई है, एविडेंस ऑफ दिस हैव बीन फाउंड लोथल और कालीबंगा में, आपको सर्जिकल एक्सपर्टाइज भी देखने को मिलता है। फॉर एग्जाम्पल कोई स्कल है, यहाँ पे कोई बीमारी थी, इस बीमारी को होल्ड करके वहाँ पे निकाल दिया गया, द मोस्ट इंपॉर्टेंट आस्पेक्ट वॉज दैट दैट पर्सन डिड नॉट डाई बिकॉज ऑफ दिस, वहाँ पे सुराख भी किया आपके सर के ऊपर लेकिन डेथ नहीं हुई, इसका मतलब कंपेरेटिवली वो ईज से वो हैंडल करना जानते थे। जब इसका कार्बन 14 अच्छे तरीके से एनालिसिस करते हैं तो पता लगता है कि इंसान की डेथ उस बीमारी से नहीं हुई, किसी और कारण की उसे हो सकती है, ही वॉज क्योर्ड ऑफ दैट पर्टिकुलर इलनेस दैट वॉज देयर, तो इनका सर्जिकल एक्सपर्टाइज भी काफ़ी था। आज भी प्रेजेंटली 21st सेंचुरी में अफ्रीका में कुछ ट्राइब्स है, उनके सिर में कोई ना कोई प्रॉब्लम हो जाती है, फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे कोई प्रॉब्लम है इतना सर ही काट देते हैं वो, यहाँ पे कोई प्रॉब्लम है इतना सर काट देते हैं, यहाँ पे कोई प्रॉब्लम है इतना सर काट देते हैं, एंड पर्सन वो फिर भी जिंदा रहता है बहुत सालों तक। एंड मोस्ट इंपॉर्टेंट आस्पेक्ट इज दैट इसको कोई एनेस्थीजिया भी नहीं लगाते, थोड़ा सा जूस पिला देते हैं, उस जूस से ही बंदा अपना स्वेटर फॉर एग्जाम्पल बुन रहा है, कुछ काम कर रहा है, और उसका जो भी डॉक्टर तक टक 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 करके उसके सिर को काट रहा होता है, छील रहा होता है, और कोई फर्क नहीं पड़ता। एंड एट टाइम्स अभी भी 21st सेंचुरी में ऑपरेशंस दो दो दिन तक चलता रहता है और कोई इंसान 20-30 साल तक जिंदा रहता है, मरते नहीं है। मींस दे नो अ बेटर और हैव अ बेटर अंडरस्टैंडिंग ऑफ सर्जरी, दे नो कि आपकी वेन कहाँ पे है, कौन सी नस नहीं कटनी है, अगर कट भी जाए तो उसके साथ डील कैसे करना। द सेम नॉलेज वाज आल्सो देयर विद द हरप्पन्स की सर्जिकल एक्सपर्टाइज भी हमें अलग अलग जगह पे देखने को मिलता है। इज दिस मच क्लियर? ऑनलाइन वालों को भी एक बार पढ़ो इसको।
Any doubt till now? Doubt. Others also? Online students? Moving to the next important aspect is the economic aspect of the Harappans. Just an example, the Harappans, यहाँ पे रह रहे हैं, हरप्पा है, मोहनजोदारो है, इंडस वैली सिविलाइजेशन है. They used to have trade links with this region, just for an example, Mesopotamian region. Or for example, this region, the Persian Gulf region. Or for example, this region. काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट ट्रेडिंग रिलेशन है. ट्रेड कैसे होगा? फॉर एग्जांपल यहाँ से हरप्पा से चल रहे हैं, ऐसे करके ऐसे भी ट्रेड किया जा सकता है, ऐसे करके फॉर एग्जांपल ऐसे भी ट्रेड किया जा सकता है, और ऐसे करके ऐसे भी ट्रेड किया जा सकता है. व्हाट आई एम सेइंग इज आइदर इट वॉज फॉर एग्जाम्पल द लैंड रूट दैट वॉज फॉलोड बाई दिस पीपल. अगर वहाँ से करना है, अगर यहाँ गुजरात वाले रीजन में आ गए, यहाँ पे आ गए, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा? फॉर एग्जाम्पल इट वुड बी द सी रूट दैट वुड बी फॉलोड बाई दिस पीपल. So therefore the trade was basically being done by these people. Either it was a land route that was followed or sea route that was followed. Agar for export karna hai, agar within karna hai, to wahan pe kya tha? Alag alag rivers hai wahan pe, to rivers ke sath bhi trade hai. So therefore land route was followed, sea route was followed, river route was followed for export and export of other regions. हमें वहाँ पे कुछ एरियाज का नाम याद रखना पड़ेगा. जैसे मेसोपोटामिया, जैसे एक सिटी होगी उर, सुसा, निपुर, अलग अलग सिटीज है. दिस रीजन इज नोन एज फॉर एग्जांपल दिलमन, ये मेसोपोटामिया का हो गया. ये पर्शियन गल्फ आ जाता है आपका, जब ज्योग्राफी मैपिंग पढ़ रहे होते हैं तो ये है दिलमन है वहाँ पे, बहरीन है यहाँ पे, और ये है मगान रीजन. तो दो रीजन हो गए, एक वाला रीजन ये हो गया, एक वाला रीजन फॉर एग्जांपल ये हो गया, और फॉर एग्जांपल एक वाला रीजन ये हो गया. तो ट्रेड वाज कंपैरेटिवली डेवलप्ड एट दैट पर्टिकुलर पॉइंट ऑफ टाइम. तो वहां पे अलग अलग जगह से हम एक्सपोर्ट करते थे. दिस इज जस्ट इन अदर रूट हम कंपैरेटिवली फॉलो कर रहे हैं. अदर वे आप इसको ऐसे भी देख सकते हैं. हरप्पन सिविलाइजेशन हैज बीन देयर, हरप्पा है यहाँ पे, मोहनजोदड़ो है यहाँ पे. तो यहाँ पे इनके साथ भी ट्रेडिंग रिलेशन थे. Not only उनके साथ ट्रेडिंग रिलेशन थे, बट ऑल्सो यहाँ से फॉर एग्जाम्पल इधर जा रहे थे, फिर यहाँ पे फॉर एग्जाम्पल अलग अलग सिटीज़ है, जैसे उर है, जैसे सूसा है, जैसे निपुर है, जैसे फैलाका है, बहरीन है फॉर एग्जाम्पल, और मकान है, मगान, ये बड़ा दिलमन का रीजन जो आपको बताया था. हर जगह पे वो फॉर एग्जाम्पल वो ट्रेड करने की कोशिश कर रहे थे. इट वॉज अ गुड अमाउंट ऑफ ट्रेड दैट वॉज बीइंग डन by these people at this point of time. Now, इन तीन नाम, कुछ नाम आपको याद रखने हैं. अगेन मैं रिपीट करता हूँ, हरप्पा को, जहाँ हरप्पन सिविलाइजेशन को मेलुहा भी बोला जाता है. दिलमन इज बहरीन आज के कंटेक्स्ट में. मगान इज फॉर एग्जाम्पल दिस रीजन, और द माकरान कोस्ट, ये वाला पूरे का पूरा रीजन जो एस्टेब्लिश वहाँ पे हो जाए, माकरान कोस्ट वाला, जो आज के टाइम पे भी हम देखने को मिलता है. तो दीज आर द इम्पोर्टेंट रीजन. अब हमें कैसे पता लगता है कि आपस में ट्रेड हो रहा था? इट इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट कि पता कैसे लगता है. हाउ वी विल बी नोइंग इज बेसिकली इन द कंसिडरेशन दैट देयर मे बी सर्टन लिटररी एविडेंसेस दैट मे बी देयर, और देयर मे बी सर्टन आर्कियोलॉजिकल एविडेंसेस दैट मे ऑल्सो बी देयर इन दिस पर्टिकुलर रिगार्ड. कुछ लिटररी एविडेंसेस है, कुछ आर्कियोलॉजिकल एविडेंसेस है. लिटररी एविडेंसेस का एग्जाम्पल आई विल गिव यू. फॉर एग्जाम्पल सगोन किंग ऑफ दिस रीजन, मेसोपोटामिया का ये वाला रीजन है, यहाँ पे सगोन किंग है फॉर एग्जांपल अक्काड के रीजन का. ये अपने रीजन में क्या बोलते हैं? दे मेंशन इन 3550 BC, 2350 BC में क्या बोलते हैं? वी दिस रीजन हैव वेरी गुड ट्रेड विद दिलमन, मगान एंड मेलुहा. व्हाट आई एम सेइंग इज ये अपने लिटरेचर में 2350 बीसी में क्या लिखा है कि हमारा इनके साथ कंपैरेटिवली अच्छे रिलेशनशिप्स थे. विच मीन्स दैट कि ट्रेड कर रहे थे तभी तो अच्छे रिलेशनशिप. पहली बात, नॉट ओनली दिस, सम मर्चेंट्स ऑफ इंडिया वाज आल्सो बीइंग एस्टेब्लिश्ड, फॉर एग्जांपल स्टेइंग ओवर दिस रीजन.
नॉट ओनली मेसोपोटामिया वालों ने, जैसे आजकल भी हमारे ट्रांसलेटर जाते हैं, जब कुछ मिनिस्टर जाते हैं, देयरफॉर द ट्रांसलेटर्स ऑफ मेलुहन लैंग्वेज वाज आल्सो बीइंग केप्ट एट दिस पर्टिकुलर पॉइंट ऑफ टाइम, कि यहां पे ये लोग बोल रहे हैं उनकी भाषा इन लोगों को कंपैरेटिवली समझ आ सके, तो ट्रांसलेशन वाला भी एक प्रोफेशन वहां पे चल रहा था. So what I am saying is there were different items that must have been exported, different items that must have been imported also. So वहाँ पे आपको cities का comparative नाम याद रखने की ज़रूरत पड़ेगी. इससे पहले कि क्या-क्या करते थे, we need to understand certain aspect. Whenever we say that there was certain economic aspect, तो या तो होगा for example primary activities that can be there, or there can be what is called as a secondary activities that can be these people may be engaged into. ऐसे आजकल services है या thinking या brain वाली activities तो वहाँ पे होगी नहीं. तो primary activities में for example agriculture came, for example mining is coming, etc. यहाँ पे for example क्या आता है आपका art and craft, जिसको for example आप manufacturing भी बोल देते हो, और for example trade and commerce. All these things will be coming. So we have to take into consideration these activities one by one. जब हरप्पन इकोनॉमी की बात करते हैं, when certain people would be not be worrying about their food condition, की खाना तो मिल ही जाएगा, but the surplus agriculture that has been there, तो वहाँ पे कुछ ना कुछ और activities भी engage होंगे. Therefore, agriculture activities were being undertaken. Major agriculture crop grown were wheat and barley that was there. Cultivation of rice has also been there from Luthal and Rangpur. मिक्स्ड क्रॉपिंग का भी एविडेंस वहां पे देखने को मिलता है, इंडिगो का भी एविडेंस देखने को मिलता है. मीन व्हाट आई एम सेइंग इज दोस पीपल वर ग्रोइंग व्हाट इज नोन एज फूड ग्रेन्स द फूड क्रॉप प्लस फॉर एग्जांपल द क्रैश क्रॉप्स मस्ट आल्सो बी ग्रोन एट दैट पर्टिकुलर पॉइंट ऑफ टाइम. दीज पीपल वर एंटरप्रेन्योर पीपल एंड देयरफॉर कहीं ना कहीं पे वेल इरिगेशन भी डेवलप हो चुका अलादीनों सिंध. डैम्स बनाई हुई थी, बांध बनाए हुए थे, जैसे दौला भी रहने भी था, so that water could be harvested, वहाँ पे पानी इकट्ठा किया जा सकता. कुछ लोग एनिमल रेडिंग भी करते थे, बफेलो कैमल शीप दैट वाज देयर. हॉर्स वाज नॉट नोन टू दिस पीपल एट दिस पर्टिकुलर पॉइंट ऑफ टाइम. तो कहने का मतलब क्या हुआ, सर्टेन पीपल वर एंगेज्ड इन टू एक्टिविटीज, फॉर एग्जांपल एग्रीकल्चर, द क्रॉप्स वर प्रोड्यूस्ड, द फूड क्रॉप्स मे बी देयर, और फॉर एग्जांपल द कैश क्रॉप्स मे बी देयर. तो अलग अलग टाइप के वो क्रॉप्स वहाँ पे प्रोड्यूस कर रहे थे. And surplus was there. Certain people they got free. They got engaged to artisan activities. Goldsmith, silversmith, brick maker, stone cutter. क्योंकि अगर हर जगह पे ऐसा कि आपको bricks use करनी है, 1:2:4, तो bricks बनाने का भी एक बहुत example जगह होगी यहाँ पे बनती है अलग-अलग जगह पे. And there may be centralization of that particular thing may be also be there. तो bricks maker was also one of the profession. Stone cutting was a profession. Extensive trade जैसे आपको बताया था, local, regional, external trade was there. अब ट्रेड हम करेंगे क्या, इनटू अस अ वेरी मच फेवरेबल ट्रेड दैट हैज बीन देयर. फेवरेबल ट्रेड बेसिकली द कंसीडरेशन कि हम एक्सपोर्ट क्या कर रहे हैं, वी आर एक्सपोर्टिंग फूड ग्रेन्स, कॉटन, आइवरी गुड्स, पीकॉक, बीड्स, टॉयज, बीड्स जैसे मनके टाइप से होते हैं, और हम इंपोर्ट क्या कर रहे हैं, गोल्ड, सिल्वर, सेमी प्रीशियस स्टोन्स एक्सेट्रा. जैसे पीकॉक बेच दिया, उसके बदले में हमने फॉर एग्जांपल गोल्ड ले लिया, सिल्वर ले लिया. इट वाज अ फेवरेबल बैलेंस ऑफ ट्रेड. द हरप्पंस वर आल्सो अवेयर ऑफ डिफरेंट मेटल्स, कॉपर, ब्रॉन्ज, टिन हो गया, गोल्ड हो गया, सिल्वर हो गया, लेकिन आयरन के बारे में फॉर एग्जांपल नहीं पता था. द मेंशन हैज बीन मेड, जैसे आपको बताया था, मेसोपोटामियन लिटरेचर इज मेंशनिंग दीज इंपॉर्टेंट वर्ड्स दैट हैज बीन देयर. वहां पे मेंशन किया हुआ है दैट देयर हैव बीन अ गुड अमाउंट ऑफ ट्रेड दैट वाज अंडरटेकन एट दिस पॉइंट ऑफ टाइम. जैसे दिलमन, बहरीन, मकान, माकरान कोस्ट, मेलुहा, इजहरप्पा, जैसे ये बताया था, ये दिलमन वाला रीजन हो गया, यहाँ पे ट्रेड किया जा रहा है. ये फॉर एग्जांपल मगान वाला रीजन हो गया, मगान, और फॉर एग्जांपल ये मेलुहा वाला रीजन हो गया. द किंग सरगोन ऑफ अक्कड़ रीजन जो मेसोपोटामिया में है, उन्होंने मेंशन किया है अलग अलग जगह पे कि फॉर एग्जांपल देयर इज अ गुड अमाउंट ऑफ ट्रेड दैट वाज कैरीड ऑन. मेटालिक मनी उस टाइम पे नहीं था, कोई भी मेटालिक मनी नहीं था, तो ट्रेड कैसे किया जाता था, इट वाज अ बार्टर सिस्टम दैट वाज अंडरटेकन दैट वाज एस्टैब्लिश्ड. अगर बार्टर है तो आपको वेट्स एंड मेजर्स की जरूरत पड़ेगी, कुछ तो मिलना भी पड़ेगा, कुछ तोलन भी करना पड़ेगा. तो वेट्स किसके बनते थे, चर्ट्स,
लाइमस्टोन स्टेटाइट और क्यूबिकल शेप के वेट बढ़ते थे। जो लोअर छोटे वेट होते थे वो बाइनरी सिस्टम जैसे 1, 2, 4, 8, 16, 32, 64 तक एक बाइनरी सिस्टम ही सब डबल होता जा रहा था वेट। लेकिन जब बड़े वेट हो जाएंगे वहाँ पर डेसिमल सिस्टम यूज़ किया जाएगा। आइवरी स्केल, ये तो वेट करना हो गया, कुछ मेजरमेंट भी तो करना हो सकता था। तो आइवरी स्केल फॉर एग्जाम्पल हैज बीन फाउंड, यहाँ पे ऐसे ऐसे करके कट मार्क्स वहाँ पे देखने को मिलते हैं, मीन्स कुछ ना कुछ हम मेजर करने के लिए वो कंपेरेटिवली वहाँ पे यूज करते थे। दैट हैज बीन फाउंड एट लोथल। सील्स वर बेसिकली बीइंग यूज्ड, अगर मर्चेंट है, अलग अलग मर्चेंट ने अलग अलग सामान अपना भेजना है तो सील्स पे स्टोर एग्जांपल मोहर लगा के भेजेगा और सो दैट वहां जाके फॉर एग्जांपल यहां से कोई ट्रेड कर रहा है, पांच ट्रेडर ट्रेड कर रहे हैं, एक ही सिमिलर आइटम को ट्रेड कर रहे हैं, फॉर एग्जांपल फूड ग्रेन्स भेज रहे हैं, हड़प्पा से पांच है, ऐसे करके जाएंगे। जब यहां पे एक बोलेगा कि मेरा है, बी बोलेगा मेरा है, सी डी ई बोलेगा कि मेरा है फूड ग्रेन, तो बोलेंगे लेट अस हैव अ स्टैम्प ऑन इट कि मोहर लगाओ जी वहीं पे जहाँ जब चल रहे हैं, और हर की मोहर एक अलग अलग होगी बेसिकली द कंसीडरेशन, ताकि पता लग सके किसको है। द हरप्पन सील्स हैव बीन देयर, सील्स वर यूज्ड बाय द पीपल बेसिकली एज अ मार्क ऑफ एक्सप्रेशन कि ये हमारा है। जब इंडिया ट्रेड कर रहा था, इंडियन सील्स आपको कहाँ पे देखने को मिलती है, मेसोपोटामिया में सिटी सुसा, निपुरपुर और पर्शियन गल्फ सिटीज ऑफ वहला फेरेन एंड बेलाका। जैसे आपको बताया था यहाँ पे आपको मैप में अलग अलग सिटीज हैं, इंडिया की हरप्पा की सिटीज सील्स आपको मिलती हैं, फॉर एग्जांपल सुसा, निपुर और यहाँ पे है, और इन सिटीज में फॉर एग्जांपल फेलाका, बहरेन, इन सिटीज में आपको हरप्पा वाली सील्स देखने को मिलती है। क्योंकि हमारी सील स्क्वायर एंड रेक्टेंगुलर है, जिस तरीके से हमें पता लग जाता है कि हमारी सील है। नॉट ओनली दिस बट देयर सील्स हैव आल्सो बीन फाउंड इन इंडिया, फॉर एग्जांपल सिलेंड्रिकल सील मेसोपोटामिया की मोहनजोदड़ो में मिली है, इस करके ऐसे करके वो सिलेंड्रिकल सील बना हुआ है, वहां पे भी कुछ ना कुछ मार्क ऑफ ओनरशिप है, उसको खोलते हैं तो वैसे पता लगता है। द सील्स हैव बीन फाउंड नॉट ओनली दिस बट पर्शियन गल्फ सील, एक पर्शियन गल्फ सील कैसी है, फॉर एग्जांपल अ सर्कुलर बटन शेप सील, इस तरीके से इनकी सील बनी हुई है, तो ये भी फॉर एग्जांपल आपको लोथल में देखने को मिलती है, ताकि वो लोग यहाँ पे ट्रेड करते थे, हम लोग वहाँ पे ट्रेड कर रहे हैं। All these evidences that are basically being found. Beads were also there, they were traded. And bead making factory लोथल में और चन्नोदार में आपको देखने को मिलती है कि वहाँ पे beads भी है। Dockyard देखने को मिलता है आपको लोथल में, seaport आपको इन जगह पे यहाँ पे देखने को मिलता है। Not only this, आपको this is also important. जब ट्रेड कर रहे हैं तो कहीं से कुछ ना कुछ हम सामान मंगवा रहे हैं, दिस पीपल वर देयर। गोल्ड आपको अफगानिस्तान, ईरान और कॉलर माइन से कंपेरेटिवली मंगवाना पड़ता था, कॉपर आपको खेतरी और बलूचिस्तान से, टिन आपको अफगानिस्तान ईरान से, लेपिस लाजुली एक सॉर्ट काइंड ऑफ अ स्टोन आपको अफगानिस्तान से कंपेरेटिवली मंगवाना पड़ता, जेड परमीट से, टर्कवाइज खुरासन वाले रीजन से, स्टेटाइट सॉफ्ट स्टोन ईरान से, बिटुमन बलूचिस्तान और मेसोपोटामिया, लेड आपको फॉर एग्जांपल साउथ इंडिया से मंगवाना पड़ रहा है। व्हाट आई एम सेइंग इज दीस पीपल हु वर देयर दे वर हैविंग दैट ट्रेड नॉट ओनली विद दिस रीजन एज अ होल बट आल्सो इट इज इक्वली पॉसिबल फॉर अस टू अंडरस्टैंड कि आपस में भी उनका ट्रेड हो रहा था। नॉट ओनली दैट दीस पीपल वर ट्रेडिंग विद ईच अदर, बट ऑल्सो ट्रेड किस तरीके से चल रहा था। द पीपल ऑफ दिस रीजन, हरप्पा वाले हैं तो आपस में फॉर एग्जाम्पल ये लोग ट्रेड कर रहे हैं, कुछ लोग यहाँ पे जा रहे हैं रॉ मटेरियल लेके फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे आ रहे हैं, कुछ लोग यहाँ से फॉर एग्जाम्पल रॉ मटेरियल लेके जा रहे हैं। सर्टन आइटम्स वर एक्सपोर्टेड फ्रॉम दिस रीजन टू दिस पर्टिकुलर रीजन, फ्रॉम दिस रीजन फॉर एग्जाम्पल टू दिस पर्टिकुलर रीजन, और कुछ लोग फॉर एग्जाम्पल इसके चल के आगे के भी आने की कोशिश कर रहे थे। यहाँ पे भी हमारे ट्रेडर्स देखने को मिलते हैं, यहाँ पे भी हमारे ट्रेडर्स देखने को मिलते हैं, और इस रीजन में भी हमारे ट्रेडर्स कंपेरेटिवली दिलमर और मकानवर रीजन में देखने को मिलते हैं। कहने का मतलब क्या हुआ, द ट्रेड वॉज कंपेरेटिवली वेल डेवलप्ड एट दैट पर्टिकुलर पॉइंट ऑफ टाइम, और अलग अलग जगह पे ये पूरा चल रहा था। एक तो फॉरेन ट्रेड कर रहे हैं, सेकेंड थिंग दीज पीपल वर ऑल्सो इंटरेक्टिंग विद द पीपल इन सदर्न इंडिया। फॉर एग्जाम्पल कल भी आपको बताया था जब नियोलिथिक एज की बात हो रही है तो साउथ इंडिया में नियोलिथिक एज 2500 बीसी में शुरू हो गया, यहाँ पे नियोलिथिक एज है, और नॉर्थ इंडिया में क्या चल रहा है 2600 बीसी से लेके इंडस वैली सिविलाइजेशन, तो आपस में इंट्रैक्शन है।
टू सच एन एक्सटेंट दैट दीज पीपल दे वर सप्लाइंग गोल्ड टू द हरप्पन सिविलाइजेशन, यहाँ से गोल्ड सप्लाई किया जा रहा है, आसपास वाले रीजन से कुछ रॉ मटेरियल सप्लाई किया जा रहा है, राजस्थान वाले रीजन से फॉर एग्जाम्पल कॉपर सप्लाई किया जा रहा है, यहाँ से फॉर एग्जाम्पल गुजरात वाले रीजन से कुछ कैश क्रॉप सप्लाई की जा रही है. व्हाट आई एम सेइंग इज दीज पीपल वर इंटरेक्टिंग विद द पीपल ऑफ इंडस वैली सिविलाइजेशन विद द अदर पीपल हु आर लिविंग फॉर एग्जाम्पल इन दिस पर्टिकुलर रीजन, यहाँ यहाँ पे विद अदर एरियाज ऑल्सो द इंटरेक्शन वॉज कंपेरेटिवली वेरी गुड दैट वॉज गोइंग ऑन. काफी हाई लेवल के ऊपर एक इंटरेक्शन, एक ट्रेड, अदर थिंग दैट वर कंपेरेटिवली गोइंग ऑन. इज इट क्लियर दिस मच? ऑनलाइन ऑल्सो रिवाइज करो, इतने रिवाइज रिवाइज अभी तो जो नोट्स आप कल नोट्स आपको मिल जाएंगे, कोई इशू नहीं. तो मैं आज यहीं पे रोकते हैं, कल इसको कंटिन्यू करेंगे. एंड जो भी आपको क्वेश्चन दिया गया डू राइट इट एंड गेट इट चेक्ड इट, कल लेके आना और फिर इसको एवेल्युएट कर देंगे. थैंक यू वेरी मच. ओके.